إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال سبحانه وتعالى الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے اور انسان کے وجود کا اس کے پیدا کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ اپنی زندگی میں مقصود اللہ تعالیٰ کی عبادت کو بنائے. اس کی زندگی کا مقصد یہ ہو کہ اپنے ظاہر اور اپنے باطن کو اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کر دے. اس کی سوچ, اس کے اقوال اور اس کے بدن سے ظاہر ہونے والے تمام اعمال اللہ تعالیٰ کی رضا کے تابع ہوں اور اس کا ہر عمل اللہ کو راضی کرنے کے لیے ہو, وہ اللہ کے آگے جھکنے والا ہو, اللہ سے مانگنے والا ہو, اپنے تمام اعمال کو, تمام عبادات کو اللہ کے لیے خالص کرنے والا ہو. اس کی زندگی اور اس کی موت کا مقصد صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, کسی اور کی عبادت کے لیے نہیں. اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, کہ میں نے جنات کو اور انسانوں کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. ابن ابی حاتم نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بات نقل کی ہے, اس آیت کی تفسیر میں فرماتے ہیں لیعبدون ای لیوحدون, کہ میں نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے کا مطلب یہ ہے کہ میں نے اپنی توحید کے لیے پیدا کیا ہے. اس لیے کہ محض اللہ کی عبادت کر لینا, اللہ کی بھی عبادت کر لینا, یہ اللہ کو مطلوب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ کو یہ مطلوب ہے کہ بندہ اپنے تمام ظاہری و باطنی اعمال کو اللہ تعالیٰ کے لیے خاص کر دے. اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتیں انسان کے ظاہر و باطن دونوں پر ہیں. وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعْمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً, کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی تمام نعمتیں تم پر انڈیل دی, ظاہری بھی اور باطنی بھی. ظاہرتن و باطنہ, جسمانی صفات اللہ تعالیٰ نے دی, ہاتھ بنائے, پاؤں بنائے, دیکھنے کے لیے آنکھیں دی, بات کرنے کے لیے زبان دی, سننے کے لیے کان دی, اسی کے ساتھ باطنی اوصاف انسان کو عطا فرمائے, اس کو سوچنے کی اور سمجھنے کی, محسوس کرنے کی, یہ ساری صلاحیتیں اور سارے اوصاف اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائے. تو ظاہری نعمتیں بھی اللہ کی ہیں اور باطنی نعمتیں بھی اللہ کی ہیں. اس کا حق یہ ہے کہ بندہ اپنے ظاہر و باطن دونوں سے اللہ کا شکر گزار بن جائے, وہ اپنے اندر سے بھی اللہ کی طرف لپکنے والا ہو, اپنے دل سے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونے والا ہو اور اپنے ظاہر سے بھی, اپنے اعمال سے بھی اللہ تعالیٰ کی طرف دوڑنے والا ہو. ففروا الی اللہ, تو دوڑو اللہ کی طرف. اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس لیے پیدا کیا کہ انسان وہ کرے جو اللہ اس سے چاہتا ہے. اپنی مرضی کو چھوڑنا اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کو اختیار کرنا, اپنی چاہتوں کو قربان کرنا اور اللہ تعالیٰ کی مرضی کو اپنے ظاہر و باطن پر غالب کرنا, یہ انسان کے وجود کا مقصد ہے. نہ اس کے بغیر انسان کو دنیا میں کامیابی مل سکتی ہے نہ آخرت میں, نہ اس کے بغیر انسان کو قلبی سکون اور راحت و اطمینان مل سکتا ہے اور نہ انسان کو دنیا میں اور آخرت میں خیر مل سکتی ہے.
الا بذكر الله تطمئن القلوب, خبردار اللہ کی یاد ہی سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے. اللہ کے تعلق, اللہ کی یاد اور اللہ کے ذکر ہی سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے, دل اسی سے اطمینان پاتے ہیں. جب تک ایک انسان اپنے ظاہر و باطن کو اللہ تعالیٰ کے لیے وقف نہ کرے اور اس کی زندگی کا یہ حال نہ ہو جو خود اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں فرمایا ہے, قل ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک لہ وبذلک امرت وانا اول المسلمین, کہ اے نبی آپ کہیے, قل ان صلاتی میری نماز, ونسکی میری قربانی, ومحیای میرا جینا, ومماتی میرا مرنا, للہ رب العالمین اللہ ہی کے لیے ہے جو سارے عالمین کا رب ہے. وہ اللہ جو سارے عالمین کا رب ہے, جو ذرے ذرے کا رب ہے, جو ذرے ذرے کا خالق ہے, اس کا رب ہے, اس کا رزق دینے والا ہے, ہر چیز کی نگہبانی کرنے والا ہے, وہی اللہ اس لائق ہے کہ ہم اپنی زندگی اور موت, اپنا عبادات, ہماری ساری عبادات اس کے لیے وقف کریں. لا شریک لہ, اس کا کوئی شریک نہیں ہے, اس کا کوئی شریک نہیں ہے. وہ بدالی کا عمر تو, اور مجھ کو اسی کا حکم دیا گیا ہے. نبی کو حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ نہ صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں بلکہ لوگوں کو بتلائیں کہ وہ صرف اللہ کی عبادت کرتے ہیں. وہ بدالی کا عمر تو, اور اسی کا مجھ کو حکم دیا گیا ہے. وہ انا اول المسلمین, اور میں سب سے پہلے اس حکم کا اور دوسرے سارے احکام کا ماننے والا ہوں. میں سب سے پہلا مسلمان ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے بندے تھے اور کامل بندے تھے. جس مقصد کے لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو پیدا کیا, اس مقصد کی تکمیل میں کمال درجہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حاصل تھا کہ آپ اپنی کیفیات سے, اپنے جذبات سے بھی بندگی کی صفت سے معمور تھے, اور آپ کا قلب بندگی کے جذبات سے بھرا ہوا تھا, اور آپ کا جسم بھی اللہ تعالیٰ کی عبادت سے بھرا ہوا تھا. آپ دیکھیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ کلمات جو ابھی مغرب سے پہلے آپ نے سنے, افلا اکون عبدا شکورا, کہ دل میں تمنا یہ ہے کہ اللہ کے شکر گزار بندے بن جائیں. آپ تھے, اور جسم سے اظہار کیا ہے؟ جسم سے اظہار عبادت کے مجاہدے کا ہے. قلب میں تمنا کیا ہے؟ کہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ بن جاؤں. لیکن جسمانی اعتبار سے آپ غور کریں کہ وہ مجاہدہ جو جوانی کی عمر میں ایک نہیں کر پائے, وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی 40 سال کے بعد کی عمر میں کر رہے ہیں. آپ کا قلب بھی بندگی کے جذبات سے معمور ہے, اور آپ کا جسم بھی اللہ کی عبادت کے جذبات کے ساتھ ساتھ اس کے اظہار سے بھرا ہوا ہے. زبان ذکر میں ہے, اور اسی طرح سے نگاہیں, اور ہر اعتبار سے جسم کا ہر عضو اللہ کے حکموں کو پورا کرنے والا ہے. اسی لیے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون کی تفسیر میں علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ کا قول بعض مفسرین نے نقل کیا کہ میں نے اس لیے پیدا کیا, لآمرهم وانهاهم, میں نے انسان کو اور جنات کو اس لیے پیدا کیا کہ میں ان کو حکم دوں اور منع کروں, کرنے کے کام جو اللہ کو پسند ہے میں ان کو حکم دوں, اور جن کاموں کو میں پسند نہیں کرتا, جو اللہ کی ناپسندیدہ چیزیں ہیں, لآمرهم وانهاهم, تاکہ میں منع کروں. اللہ کو حق ہے کہ بندوں کو حکم دے, اللہ کو حق ہے کہ بندوں کو منع کرے, اس لیے کہ وہی ہمارا خالق ہے, وہی ہمارا رب ہے, وہی ہمارا رازق ہے. ساری نعمتیں تو اسی کی ہیں. وما بكم من نعمة فمن الله, کوئی نعمت تم پر ایسی نہیں ہے جو اللہ کی طرف سے نہ ہو. جو بھی نعمت تمہارے پاس ہے وہ اللہ ہی کی طرف سے ہے. ساری نعمتیں اللہ کی, تو شکر بھی اللہ کا ہونا چاہیے, اور اس شکر کا اظہار قلب سے ہو, زبان سے ہو اور بدن سے ہو. اسی لیے ابن القیم رحمہ اللہ اپنی کتاب الواب الصیب میں کہتے ہیں, جو الکلم الطیب کی تفسیر ہے, تشریح ہے, اس میں کہتے ہیں کہ شکر کے 3 رکن ہیں.
एक ये कि कल्ब से इस बात का एतराफ़ करे, इस बात को माने कि नेमत सिर्फ अल्लाह की है, अल्लाह ने अता की, मेरा कोई कमाल नहीं, अपनी नफी करे। दो, जबान से अल्लाह की हम्द करे, अल्लाह की तारीफ बयान करे कि अल्लाह ने दिया अल्हम्दुलिल्लाह, और बदन से उस नेमत के पाने के बाद वो करे जो अल्लाह को पसंद हो, उस नेमत को उस तौर पर इस्तेमाल करे जो अल्लाह की रिदा वाला अमल, अल्लाह की नाफरमानी और अल्लाह के गज़ब का वो अमल ना हो जिससे अल्लाह ताला नाराज़ होता है। तो अल्लाह ताला ने जो नेमतें हमको अता की हैं वो इसलिए अता की हैं ताकि हम अल्लाह को पहचाने, ताकि अल्लाह की मारिफत हमको सही तौर पर पैदा हो, ताकि हम उन नेमतों को हासिल करके हम अल्लाह की इबादत बेहतर तौर पर करने वाले बने। लेकिन इंसान के हाल पर अफसोस है कि इंसान नेमतें अल्लाह की लेता है और शुक्र किसी और का करता है। सारी नेमतें अल्लाह की लेने के बाद वो शुक्र करने का जब मौका आता है तो वो नेमत और वो चीज़ जो अल्लाह ताला ने अता की वो अल्लाह की बजाय किसी और से जोड़ देता है। وَإِذَا رَكِبُوا فِي الْفُلْكِ دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ فَلَمَّا نَجَّاهُمْ إِلَى الْبَرِّ إِذَا هُمْ يُشْرِكُونَ कि जब समंदरों के अंदर दरियाओं में जब तूफान आता है और कश्तियां डूबने को होती हैं तो शिर्क करने वाले, अल्लाह को नहीं मानने वाले, अल्लाह के साथ औरों को शरीक करने वाले, उनका भी हाल ही हो जाता है। دَعَوُا اللَّهَ مُخْلِصِينَ لَهُ الدِّينَ सिर्फ ये नहीं कहा कि अल्लाह को पुकारते हैं बल्कि अपने पूरे दीन को, अपने वजूद को, अपनी कैफियत को, अपनी तलब को अल्लाह के लिए खालिस करते हुए एक ही नुक्ते पर मरकूज रखते हुए सिर्फ और सिर्फ अल्लाह को पुकारते हैं। दाउल्लाह मुखलिसीन लहुद्दीन, अपनी पूरी दीन के माने उलमा ने कहा इबादत के होते हैं। मुखलिसीन लहुद्दीन अपने पूरे दीन को, अपनी पूरी इबादत को, अपने पूरे अमल को, अपनी पूरी दुआ को अल्लाह के लिए खालिस करते हुए उसको पुकारते हैं। वलम्मा नज्जाहु इलल बर, लेकिन फिर अल्लाह जब उनको बचा के ज़मीन पर खुश्की पर ले आता है, अब न वो मौजें हैं, न वो कश्ती को हिचकोले खाना है, अब न वो पानी की गहराई है, न डूबने का डर है, जब ज़मीन पर अमन में आ जाते हैं, वलम्मा नज्जाहु इलल बर इदा हुई शिरकू, तो फिर से शिरक करने लग जाते हैं। इसलिए इंसान मुसीबत के हालात में अल्लाह को याद करता है, लेकिन जब मुसीबत अल्लाह जायल कर देता है तो फिर बंदों से निस्बत उसकी जोड़ के कहता है अगर फुलाने नहीं होते तो फिर मसला हल नहीं होता, अगर फुलाने नहीं होते तो हम नहीं बचते, अगर वो नहीं होते और ये नहीं होते। जैसे दुआ में इखलास था वैसे शुक्र में इखलास नहीं रहता है। हक ये है कि जैसे तलब में इखलास है, जब मुसीबत के वक्त जब अल्लाह ही याद आता है तो जब अल्लाह ताला मसाइल को हल कर दे तो उन हालात में भी अल्लाह ताला को वैसे याद करना चाहिए जैसे कि उसकी याद करने का हक है। बहरहाल अल्लाह ताला ने कुरान करीम की जो आयत मैंने पढ़ी, अल्लाह ताला ने इंसान को सिर्फ और सिर्फ अपनी इबादत के लिए पैदा किया, किसी और की इबादत के लिए नहीं, और वो इबादत अल्लाह के नज़दीक मकबूल है जिसमें तौहीद हो, जिस इबादत में शिर्क की आमिज़िश हो जाए, जिसमें शिर्क की मिलावट हो जाए, अल्लाह के नज़दीक ऐसी इबादत इबादत ही नहीं है, ऐसी इबादत अल्लाह के नज़दीक मकबूल नहीं है, ऐसी इबादत अल्लाह के नज़दीक अजर की हकदार बनने की बजाय विज़्र की हकदार, वो बोझ है इंसान के ऊपर जो कि एक गुनाह है, वह आखिरत में पकड़ का ज़रिया है। इसीलिए अल्लाह ताला ने जहाँ अपनी इबादत का हुक्म दिया है वहीं अल्लाह सुबहानहु ताला ने शिर्क से मना भी किया है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि वअबुदुल्लाह वला तुशरिकू बिही शैया, अल्लाह की इबादत करो, काफ़ी था इतना, लेकिन आगे फरमाया क्योंकि अल्लाह जानता है बंदे जब तक के पूरी बात नहीं समझाई जाए समझ में नहीं आएगी, क्योंकि हमेशा इंसान का मसला ये रहा है कि अल्लाह की इबादत तर्क करके शिर्क करने वाले बहुत कम हुए, अल्लाह की इबादत करते हुए शिर्क करने वाले अक्सर उम्मतों में ज़्यादा हुए। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया वअबुदुल्लाह, अल्लाह की इबादत करो, लेकिन इसी के साथ फरमाया वला तुशरिकू बिही शैअन, और उसके साथ किसी चीज़ को शरीक न करना,
मालूम हुआ कि इबादत उस वक्त तक के मकबूल व मुकम्मल और सही नहीं है जब तक कि वो शिर्क से पाक ना हो। ईमान उस वक्त तक के सही नहीं है जब तक कि वो शिर्क से पाक ना हो। इसीलिए अल्लाह ताला ने फरमाया الذين آمنوا جو میں نے شروع میں آیت ذکر کی الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اولئك لهم الامن وهم مهتدون وہ لوگ الذين آمنوا جو ایمان لائے کام ہو گیا نہیں اب کام بڑھ گیا الذين آمنوا ولم يلبسوا ایمانهم بظلم اور انہوں نے اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی يلبسوا मिलावट करना आम तौर से मुफस्सिरीन ने यही माना लिया है कि उन्होंने अपने ईमान में जुल्म की मिलावट नहीं की उलाइक लहुमुल अम्न उनके लिए अमन है दुनिया में अल्लाह के अजाब और नाराज़गी से अमन है कब्र के अजाब से अमन है हश्र के मैदान की तकलीफ से अमन है पुलसरात पर उनके लिए अमन है आखिरत में उलाइक लहुमुल अम्न वहुम मुहतदून और यही हिदायत याफ्ता लोग दुनिया में अल्लाह के दीन पर चलने के एतबार से सिरात मुस्तकीम के पाने के एतबार से और आखिरत में जन्नत का रास्ता पाने के एतबार से। इसलिए कि हिदायत अल्लाह की दो हैं, एक ये जो दारुल अमल में है और एक दारुल जज़ा में है कि दुनिया के अंदर अल्लाह ताला सिरात मुस्तकीम पर इंसान को जमाए और आखिरत में भी अल्लाह ताला उसको जन्नत वाले रास्ते पर जमाए। يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة اللہ تعالی جماتا ہے يثبت الله الذين آمنوا ایمان والوں بالقول الثابت ایک ایسے قول پر جو ٹھوس ہے جماؤ والا قول ہے جس میں جماؤ ہے بالقول الثابت في الحياة الدنيا دنیا کی زندگی میں بھی وفي الآخرة اور آخرت میں بھی الذين آمنوا وَلَمْ يَلْبِسُوا ایمَانَهُمْ بِظُلْمِ وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے اپنے ایمان میں ظلم کی ملاوٹ نہیں کی اُولَئِكَ لَهُمُ الْأَمْنُ وَهُمْ مُهْتَدُونَ یہی لوگ ہیں جو امن پانے والے ہیں یہی لوگ ہیں جو اللہ کے نزدیک ہدایت یافتہ لوگ ہیں۔ ایک انسان اللہ کے نزدیک ہدایت یافتہ نہیں ہو سکتا ہے جب تک کہ وہ ایمان کے بعد بھی اپنے ایمان کو شرک سے محفوظ نہ رکھے۔ ایک بات عجیب معلوم یہ ہوئی کہ ایمان لانے کے بعد خطرہ باقی رہتا ہے، ایمان کے بعد آدمی کو امن میں نہیں آ جانا چاہیے، اس کو اپنے آپ کو امن میں نہیں سمجھنا چاہیے اس اعتبار سے کہ ایمان لانے کے بعد میں اللہ پر اس کے اوصاف پر اللہ کے صفات پر ایمان لانے کے بعد ایک انسان کے لیے شیطان کی طرف سے بھڑکانے کا دروازہ کھل جاتا ہے۔ اس لئے کہ چور اسی کے پیچھے لگتا ہے جس کی جیب میں کچھ ہوتا ہے، جس کے پاس کچھ نہیں ہے، جو خالی ہاتھ ہے چور اس کے پیچھے نہیں لگتا ہے، جہاں سے امید ہوتی ہے وہیں کوشش کرنے والا کوشش کرتا ہے۔ ایمان والا ایمان لانے کے بعد میں شیطان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ اس کو یا تو ایمان سے محروم کر دے یا اس کے ایمان کو بگاڑ دے، اور شروع سے اخیر تک شیطان نے یہی کیا ہے کہ ایمان لانے کے بعد میں ایمان والوں میں ان کے عقائد میں کچھ ایسی چیزیں شامل کر دیں جو ان کے ایمان کو برباد کر کے اللہ کے نزدیک اس ایمان کو غیر مقبول کر دیں۔ اسی لئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایمان لائیں اور اپنے ایمان میں جنہوں نے ظلم کی ملاوٹ نہیں کی۔ صحابہ کو یہ آیت سمجھنے میں تھوڑی دشواری پیش آئی، انہوں نے سمجھا کہ ایمان لانے کے بعد ظلم نہیں کیا، لیکن انسان کہیں نہ کہیں تو اس سے ظلم ہو جاتا ہے، کبھی اپنی ذات پر، کبھی گھر والوں پر، کبھی کسی پہ، کچھ نہ کچھ، کسی نہ کسی کا حق تو انسان انسان ہے، غلطی ہو جاتی ہے، کسی کا حق کبھی رہ جاتا ہے۔ ان کو ایسا لگا کہ اب جو آدمی ایمان لانے کے بعد کسی کے حق میں کمی کرے، چاہے اپنا ہی حق کیوں نہ ہو جسم پر ظلم کرے، ایسا آدمی آخرت میں برباد ہوگا ایمان لانے کے باوجود۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس گئے، عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کی روایت سے، بخاری نے بھی اس کو روایت کیا ہے، کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اینا لم یظلم، کون ہے ہم میں سے جس نے اپنے اوپر ظلم نہیں کیا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا تم نے لقمان کا قول نہیں پڑھا،
तुमको लुकमान का कौल नहीं मालूम, या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन शिर्क ला ज़ुल्मुन अज़ीम। आखिरी वक्त में वफात का वक्त है हज़रत लुकमान का। कुरान में अल्लाह ताला सूरतुल लुकमान, सूरत लुकमान में जिक्र किया है, आखिरी वक्त में बुलाकर बेटे से कहा है, बेटे ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करना, अल्लाह के साथ हरगिज़ शिर्क नहीं करना। इन शिर्क ला ज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क बिला शुबा जुल्म अज़ीम है, बहुत बड़ा जुल्म है, छोटा मोटा नहीं है। मखलूक के साथ जुल्म भी जुल्म है, लेकिन खालिक के साथ जुल्म सबसे बड़ा जुल्म है। मखलूक के हक में जुल्म करना, मखलूक का हक उसको नहीं देना, मखलूक का हक बर्बाद करना, ये भी जुल्म है, लेकिन ये मखलूक के हक में जुल्म है। अल्लाह का हक क्या है? अल्लाह का हक ये है कि अल्लाह की इबादत की जाए, अल्लाह की इबादत में किसी को शरीक ना किया जाए। यही हज़रत मुआज़ इब्न जबल से समझाया था। मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को क्या पूछा था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, बुखारी मुस्लिम दोनों रिवायत किया है। सवार थे साथ में, पूछा है मुआज़ तीन बार कहा, और उसके बाद में कहा कि जानता है अल्लाह का बंदों पर क्या हक है और अल्लाह पर बंदों का क्या हक है। कहा कि अल्लाह व रसूलहु आलम, अल्लाह बेहतर जानता है, उसका रसूल बेहतर जानता है, हमको क्या मालूम, अल्लाह व रसूलहु आलम, आप बेहतर जानते हैं। कहा कि ऐ मुआज़, अल्लाह का हक बंदों पर यह है कि अल्लाह की इबादत करें और उसके साथ किसी को शरीक न करें। दो बातें, अल्लाह की इबादत करें और उसकी इबादत में उसके साथ किसी को शरीक न करें। मालूम हुआ इबादत करते हुए शिर्क से भी बचना है, सिर्फ इबादत चलेगी नहीं, अल्लाह की भी इबादत करते हैं। अल्लाह की इबादत करें और उसकी इबादत में किसी को शरीक करने से बचते रहें। और बंदों का अल्लाह पर हक ये है कि जो अल्लाह के साथ शिर्क न करे, अल्लाह उनको अजाब न दे। अल्लाह युअद्दिब मन ला युशरिकु बिही शैयन, कि जो अल्लाह के साथ शिर्क न करे, अल्लाह उसको अजाब न दे, यानी उसको दायमी अजाब न दे, उसको हमेशा के लिए जहन्नम में न डाल दे जो शिर्क का हिस्सा है। इन्नहु मन युशरिक बिल्लाह فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار। कि जो कोई अल्लाह के साथ शिर्क करेगा, अल्लाह ताला ने उसके लिए जन्नत को हराम कर दिया है, जन्नत को अल्लाह ताला ने उस पर हराम कर दिया है। فقد حرم الله عليه الجنة, जन्नत उस पर हराम हो गई है। ومأواه النار, और उसका ठिकाना जहन्नम की आग है। वमा लिज़्ज़ालिमीन मिन अंसार, और ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं होगा। या बुनैया ला तुशरिक बिल्लाह इन शिर्क ला ज़ुल्मुन अज़ीम, अल्लाह का हक ये है कि अल्लाह की इबादत की जाए, अल्लाह की इबादत में किसी को भी शरीक न किया जाए, चाहे वो बड़ी से बड़ी ज़ात क्यों ना हो। इसलिए कि अल्लाह ताला हर शिर्क से पाक है। अल्लाह के साथ शिर्क करना न सिर्फ अपनी आखिरत को बर्बाद करना है, बल्कि अल्लाह ताला की शान में सबसे बड़ी गुस्ताखी है। ला तुशरिक बिल्लाह इन शिर्क ला ज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क ज़ुल्म अज़ीम है। अज़ीम क्यों हुआ? अज़ीम इसलिए हुआ, वह हुवल अलीउल अज़ीम। अल्लाह ने अपने बारे में क्या कहा? आयतुल कुर्सी आप पढ़ते हैं आखिरी अल्फाज में, क्योंकि ये आयत जो है कुरान की सबसे अअज़म आयत है, और ख़त्म भी होती है किस पर? लफ्ज़ अल अज़ीम, वहुवल अलीउल अज़ीम। अल्लाह अल अज़ीम है, अजमत वाला है, किबरियाई वाला है, बड़ाई वाला है, बहुत ऊंचा है, ज़बरदस्त है। वहुवल अलीउल अज़ीम, सबसे बड़े के हक में अगर बिगाड़ हो, सबसे बड़े के हक को बर्बाद कर दे, ज़ाय कर दे, सबसे बड़े का हक उसको न दे, अल्लाहु अकबर, सबसे बड़े का हक अगर उसको न दे, तो उसके हक को मारना, उसके हक को बर्बाद करना, उसके हक को ज़ाय करना, ये जुल्म है, लेकिन ये आम जुल्म नहीं, ये सबसे बड़ा जुल्म है। इसीलिए कहा इन शिर्क ला ज़ुल्मुन अज़ीम, बिला शुबा शिर्क ज़ुल्म अज़ीम है, सबसे बड़ा जुल्म है। इसीलिए अल्लाह ताला ने ईमान हो या इबादत हो, देखिए दोनों चीज़ों के साथ में शिर्क की मिलावट का जिक्र आया है। الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا,
कि ईमान में भी शिर्क मिलता है, अकायद में भी शिर्क आता है। अल्लाह की ज़ात और सिफात के एतबार से, अल्लाह की रुबूबियत में एतिकाद के एतबार से, और आमाल में भी शिर्क आता है, इबादात में भी शिर्क आता है। वअबुदुल्लाह वला तुशरिकु बिही शैया, अल्लाह की इबादत करो और उसके साथ किसी चीज़ को शरीक न करो। उलमा कहते हैं कि ये उमूम है और नफ़ी के सियाक में है, नकिरा अगर नफ़ी के सियाक में आए तो उसमें उमूम का माना पैदा होता है। उलमा जानते इसकी क्या माना है, शैअन अशै नहीं है, शैअन किसी चीज़ और ना के माना में आ रहा है। वला तुशरिकु बिही शैअन, किसी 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 चीज़ को शरीक मत, ये वजन है उसका, उर्दू में ये नहीं हो सकता जो अरबी में होता है। किसी चीज़ को अल्लाह के साथ शरीक न करो, उसमें शख्सियात भी आ जाती हैं, उसमें तमाम मौजूदात आती हैं, चाहे उसमें हयात हो या ना हो, चाहे वो हई हो या मैत हो, चाहे वो तसव्वुरात में हो, परी हो भूत हो, उसको भी तसव्वुर में, परी का तो वजूद ही नहीं है, लेकिन उसको भी अगर अल्लाह के साथ शरीक करता है तो ये क्या हुआ, ये शिर्क हुआ, अकीदे में शिर्क हुआ। एक आदमी अगर अपनी अपने अकीदे और अपनी इबादत में शिर्क से नहीं बचता है तो चाहे वो नबी का रिश्तेदार हो, चाहे वो नबी का साथ देने वाला हो, चाहे वो नबी का सबसे करीबी हो, चाहे वो ऐसा इंसान हो कि जिसकी तड़प नबी के दिल में हो सल्लल्लाहु अलैहि वाला आलिहि वसल्लम, चाहे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तड़प हो कि ये इंसान ईमान ले आए, चाहे उसके मरने के बाद नबी के दिल में फिर भी तड़प बाकी रहे कि मगफिरत हो, ऐसे आदमी की भी मगफिरत नहीं होगी। इमाम अल-बुखारी और मुस्लिम ने एक रिवायत नकल की है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब का आखिरी वक्त था और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने में, आप जानते हैं जिसने तारीख पढ़ी है अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सबसे आगे रहने वाले और ईमान नहीं लाने वाले वो आपके चचा थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दिली तमन्ना थी कि ये ईमान ले आए ताकि जन्नत में इनका भी दाखिला मुमकिन हो जाए, ताकि अल्लाह के नज़दीक इनका साथ देना मकबूल हो जाए। आखिरी वक्त है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँचे, देखा पास में दो आदमी बैठे हैं, दोनों साथी अबू तालिब के, अबू जहल और अब्दुल्लाह इब्ने अबी उमैया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जाके बैठ गए, कहा ए चचा ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, मैं अल्लाह के पास, अल्लाह के नज़दीक, अल्लाह के आगे आपके लिए सिफारिश करूँगा, मैं आपके लिए अल्लाह के पास सिफारिश करूँगा आपकी निजात के लिए, मगफरत के लिए। ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, मैं अशहदु लका बिहा इंदल्लाह, मैं आपका गवाह बन जाऊँगा अल्लाह के, जिसका नबी गवाह हो जाए कितनी बड़ी बात है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिसके हक में गवाह बने उसकी मगफिरत का कोई शुबा उसमें बाकी रह सकता है। लेकिन एक चीज़ चाहिए बस, क्या चीज़ रुकावट है, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार। आप कह रहे हैं अच्छा ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार करो, मैं अल्लाह के पास आपका गवाह बन जाऊँगा, उहाजुला कभी, मैं अल्लाह के पास हुज्जत करूंगा आपके लिए, यानी आपके लिए बचाव की कोशिश करूंगा। साथी जो थे दो, जो शिर्क के साथी थे, कहने लगे ए अबू तालिब अतरगब अन मिल्लत अब्दुल मुत्तलिब, अब्दुल मुत्तलिब के दीन से फिर जाओगे। देखिए क्या बात है, यानी दीन कोई दलील नहीं, कोई बुनियाद नहीं, बाप का दीन, बाप के दिन से फिर जाओगे। अब्दुल मुत्तलिब कौन है, अबू तालिब के बाप, अपने बाप के दिन, अब्दुल मुत्तलिब के दिन से फिर जाओगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुसलसल यही बात कहते रहे और वो अपनी बात कहते रहे, आप अपनी बात करते रहे, ये लोग अपनी बात करते रहे, यहाँ तक कि आखिरी बात जो अबू तालिब की ज़बान से निकली वो यही थी कि मैं अपने बाप अब्दुल मुत्तलिब के दिन पर मरता मर गया।
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात को कबूल, व अबा अन यकूला ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह कहने से इनकार कर दिया। अब भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महब्बत दिल जो है आपके दिल में अबू तालिब के साथ देने की वजह से, बचपन से पाला था, 8 साल की उम्र से अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को संभाला है। 8 साल से लेकर तकरीबन 48 साल की उम्र तक, 40 साल होते हैं, बताइए कितना साथ दिया है। ढाल बने हुए थे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए, कोई कबीला हिम्मत नहीं करता था अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बड़ी तकलीफ पहुंचाने का। प्लानिंग करते थे लेकिन अबू तालिब बीच में आ जाते थे, इतना साथ दिया लेकिन ईमान नहीं, तौहीद नहीं, कलीमा कबूल नहीं किया। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा मैं तुम्हारे लिए मगफिरत की दुआ करूँगा, मगफिरत की दुआ करूँगा यहाँ तक कि मुझको मना न कर दिया जाए। अल्लाह ताला ने आयात नाजिल की, मा कान लिन्नबी वल्लज़ीन आमनू अन यस्तग़फिरू लिल्मुशरिकीन वलौ कानू उली क़ुर्बा मिन बाद मा तबय्यन लहुम अन्नहुम अस्हाबुल जहीम। नबी के लिए और ईमान वालों के लिए हरगिज़ इस बात की गुंजाइश नहीं है, नहीं है कि वो मुशरिकीन के लिए मगफरत की दुआ करें, अगरचे वो उनके रिश्तेदार ही क्यों ना हो, करीबी रिश्तेदार क्यों ना, उली क़ुर्बा नज़दीक के रिश्ते वाले क्यों ना हो, मगफरत की दुआ करने का हक नहीं आप। मिन बाद मा तबय्यन लहुम अन्नहुम अस्हाबुल जहीम, बाद इसके कि ये बात वाज़ेह हो चुकी हो कि ये जहन्नमी है, इनका खात्मा कुफ्र और शिर्क पर हुआ है, और आपके लिए आयत नाजिल हुई इन्नका ला तहदी मन अहबबत वलाकिन अल्लाह यहदी मन यशा, कि ऐ नबी आप जिसको चाहो हिदायत नहीं दे सकते, तो अल्लाह है कि जिसको चाहे हिदायत दे, अल्लाह जिसको चाहे हिदायत देगा, आप जिसे चाहे हिदायत दे ऐसा नहीं हो सकता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हादी आलम, लेकिन रहबरी सुनाने के एतबार से, दिल के मनवाने के एतबार से नहीं, आप रहबर हैं। वो इन्नका ला तहदी इला सिराति मुस्तकीम, ऐ नबी आप सिरात मुस्तकीम की तरफ रहबरी करने वाले हो, लेकिन अपने चचा के दिल में ईमान उतारना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बस में नहीं है। कुलूब अल्लाह की दो उंगलियों के बीच में, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वहाँ कोई दखल नहीं है। चाह रहे हैं सामने, देखिए कितनी अजीब बात, सोचे आदमी जरा बैठ के ठंडे दिमाग से सोचे, आदमी सुकून कल्ब के साथ आदमी सोचे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमन्ना है अंदर से, ईमान ले आए, जबान से दावत दे रहे हैं मानो मानो मानो, दावत दे रहे हैं, लेकिन चचा नहीं मानते। और आज कोई आदमी कहे फुला साहब के हाथ में उनकी निगाह फुला के दिल पे पड़ गई तो दिल का हाल बदल गया, बताइए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसकी निगाह, किसकी निगाह हो सकती है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़कर किसकी निगाह हो सकती है, जो बहुत सारी छुपी हुई चीज़ें जो आम मखलूक से छुपी होती हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत से दिखाई, वो आँख जो तमाम मुहर्रमात से बचने वाली, वो आँख जो अल्लाह ताला के शौक में, अल्लाह ताला की महब्बत में रोने वाली आँख, अल्लाह की खशियत से रोने वाली आँखें देख रहे हैं अबू तालिब, वो ज़बान जो अल्लाह ताला के कलाम को सबसे पहले मखलूक के सामने बतलाने वाली, पेश करने वाली, वो ज़बान से बता रहे हैं। अबू तालिब के दिल में नहीं उतर रही बात, ये बतलाता है, ये बात हमारे सामने एक बात वाजे करती है कि अल्लाह ताला ही है जो सब कुछ करने वाला है, और मखलूक चाहे बड़ी से बड़ी शख्सियत हो उसकी एक हद है, उसकी अजमत, उसकी अजमत उसको रुबूबियत में दाखिल नहीं कर सकती। अल्लाह रब है, बाकी सब मरबूब हैं, कोई रब नहीं सिवाय अल्लाह के, हिदायत अल्लाह देता है, इन अलैना लल हुदा, इन अलैना लल हुदा, हिदायत देना हमारे हाथ में, हम पर है हिदायत की जिम्मेदारी, कोई किसी को हिदायत नहीं दे सकता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सामने बैठे तड़प की निगाहों से देख रहे हैं अबू तालिब, जबान से कह रहे हैं ईमान ले आओ, वादा कर रहे हैं, अबू तालिब को हिदायत नहीं, क्यों, नाम अबू तालिब है लेकिन दिल में तलब नहीं है, दिल में तलब नहीं है, इसलिए मालूम हुआ कि जहां तलब ना हो, जहां अंदर से तलब ना हो, तो ऐसे को नबी की दावत से भी फायदा नहीं होता है।
नबी की तलब से भी ऐसे को फ़ायदा नहीं होता है। क्यों? उसके अंदर की तलब उसके पास नहीं है। अल्लाह उसी को हिदायत देता है जिसके अंदर तलब हो हिदायत की। वयहदी इलैहि मन अनाब, अल्लाह ताला फरमाता है सूरह शूरा में और दूसरे मकामात पर भी अल्लाह ने बात कही, सूरह अर्राद में भी अल्लाह ने बात कही। तो अल्लाह ताला फरमाता है वयहदी इलैहि मन अनाब, अल्लाह उसको हिदायत देता है जो अल्लाह की तरफ बढ़ता है, जो अल्लाह की तरफ पलटता है, जो अल्लाह की तरफ रुजू करता है। अनाब नाब यनूब नौबतन, अनाब रुजू करना, बढ़ना, पलटना, अल्लाह की तरफ मुतवज्जा होना। जिसमें चाहत नहीं है उसको हिदायत नहीं मिलती है, जिसमें खुद चाहत ना हो उसको हिदायत नहीं मिलती है, फिर नबी चाहे तो भी नहीं मिलती है। ये किस्सा हमारे लिए कई बातें सिखाने के लिए काफ़ी है। बुरी सोहबत का नुकसान इससे समझ में आता है, बुरी सोहबत कितनी मुज़िर होती है इससे समझ में आता है। बाप दादा के दीन की आर, बाप दादा के दीन को छोड़ेगा वो आखिरी वक्त में अगर जहन में बस जाए इंसान के, कुफर पर खात्मा होता है। नबी की बात में रुकावट बन जाता है, नबी की बात में रुकावट बना तो क्या बना, अपने बाप के दीन से फिर जाएगा, क्या नहीं फिरूंगा, ठीक है, उसी पर खात्मा, कुफर पर खात्मा हो गया। नबी के मुकाबले में, नबी के मुकाबले में बाप दादा के दीन पर चलना, याद रखे नबी के मुकाबले में। मैं नहीं कह रहा हूँ बाप दादा के दीन को ही छोड़ दे, कोई दूसरा दीन इस्लाम के सिवा ले ले। बाप दादा का दीन अगर नबी के मुकाबले में बाप दादा की बात पर चलेगा, ऐसा इंसान, ऐसे इंसान के सिलसिले में नबी, नबी को हुक्म दिया जा रहा मगफिरत की दुआ नहीं करना उसके लिए, उसके लिए मगफिरत की दुआ नहीं करना। आप बताइए कितनी बड़ी बात है, कितनी सख्त बात है, अल्लाह ताला की नाराज़गी कितनी ज़्यादा है ऐसे इंसान के लिए जो ये करे। बहरहाल ये बात याद रखने की है कि इंसान के लिए सबसे बड़ी चीज़ जिसको उसको याद रखना है वो ये कि वो अपने उस मकसद को याद रखे जिसके लिए अल्लाह ताला ने उसको पैदा किया है। और उस मकसद में सबसे बड़ी रुकावट ये है कि शैतान उन दो बातों में से किसी एक बात में इंसान को मुब्तिला कर दे जो उसकी इबादत को, या पूरी इबादत को, या एक इबादत को बर्बाद करने वाला है। पिछले दर्स में आपने सुना हम कलिमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहते हैं, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह। ये जो कलिमा है ये इस्लाम की बुनियादी तालीमात में से पांच बुनियादी चीज़ों में से पहली बुनियादी चीज़ है और इस्लाम में दाखिला इसकी बुनियाद पर होता है। लेकिन ये कितनी अहम है, अगर तौहीद नहीं है पूरी इबादत बातिल, अगर इत्तिबाए सुन्नत नहीं है तो वो इबादत बातिल जिसमें सुन्नत नहीं है। وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ لَئِنْ أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ। अल्लाह ताला कुरान करीम में अपने नबी से फरमाता है وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ, ऐ नबी आपकी तरफ और आपसे पहलों की तरफ, وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِنْ قَبْلِكَ, आपकी तरफ भी हमने ये वही की, आपकी तरफ भी हमने पैगाम भेजा और आपसे पहले वालों जो पिछले नबी थे उनकी तरफ भी हमने पैगाम भेजा, एक ही पैगाम सबको भेजा गया। वो पैगाम क्या है? लइन अशरकता लयहबतन अमल, एक अमल दूसरा उसकी जजा। लइन अशरकता, अगर तूने शिर्क किया, लयहबतन अमल, तेरा अमल बर्बाद कर दिया जाएगा। तेरा अमल, उलमा ने कहा यहाँ अमल अगरचे वाहिद है लेकिन इसमें असर जमा का है, इसमें मुराद सारे अमाल है, इसमें मुराद, इसमें जो अमल का लफ्ज़ है, तेरा अमल बर्बाद किया, कौन सा अमल? सारे अमल, इसलिए कि बाद औकात वाहिद जमा के तौर पर भी आता है। वमा बिकुम मिन निअमतिन फमिन अल्लाह, या जैसे अल्लाह ताला फरमाता इन तउद्दू निअमतल्लाहि फला तुहसूहा, कि अगर तुम अल्लाह की नेमत को गिनना चाहो गिन नहीं सकते। यानी एक नेमत है जिसको गिनने का क्या मसला है, नेमतों को, यहाँ पर नेमत वाहिद है लेकिन जमा का वजन है। इसी तरह से लइन अशरकता, अगर तूने शिर्क किया, लयहबतन अमलुक, तेरा पूरा अमल बर्बाद कर दिया जाएगा। इसीलिए नूह अलैहिस्सलाम के बेटे के बारे में अल्लाह ताला ने क्या फरमाया था, इन्नहु लैसा मिन अहलिक, तेरे घर वालों में से नहीं है वो, ऐ नूह आपके घर वालों में से नहीं है,
इन्नहु अमलुन गैरु सालिह, उसका अमल बुरा है। कौन सा अमल? सारे अमल, और वो खास अमल जो अल्लाह को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। उसने शिर्क किया है, सारा अमल बर्बाद कर दिया जाएगा। लयहबतन अमल वलतकूनन मिनल खासिरीन, और तू घाटा उठाने वालों में से, खसारा उठाने वालों में से, नुकसान में पड़ जाने वालों में से हो जाएगा। अल्लाह ताला ने ये बात नबियों से कही है। उलमा ने इस बारे में कहा कि नबी को तंबीह की गई, अगरचे नबी मासूम होते हैं, गुनाह तो दूर की बात है, खता भी अंबिया जो है नहीं करते हैं, इल्ला ये कि अल्लाह ताला की तरफ से तंबीह मकसूद हो। अंबिया जो है गुनाह नहीं करते, हमारा अकीदा अंबिया मासूम होते हैं, गुनाहों से मासूम होते हैं, लेकिन और गुनाहों में सबसे बड़ा गुनाह कौन सा है? शिर्क। अंबिया से कैसे तसव्वुर किया जा सकता है कि जो शिर्क के रोकने के लिए आए हों वो शिर्क करें? फिर यहाँ ऐसा क्यों कहा जा रहा है? यहाँ इसलिए कहा जा रहा है कि यहाँ कायदा बतलाया जा रहा है, सबसे अफजल तरीन शख्सियात, अल्लाह का मुकर्रब बंदा, ऐसा बंदा भी अगर अल्लाह के साथ शिर्क करता है उसका सारा अमल बर्बाद कर दिया जाएगा। कायदे के तौर पर बतलाना मकसूद है, शख्सियत के बारे में बतलाना मकसूद नहीं है, कायदा बतलाया जा रहा है। अगर बड़ी से बड़ी शख्सियत भी शिर्क करे उसके सारे नेक आमाल बर्बाद कर दिए जाएंगे, वो घाटे में पड़ जाएगा, तो बाकी लोग अपने आप डर जाएंगे। जब बड़े के बारे में कायदा है तो फिर हमारी क्या गिनती है, हमारी क्या औकात है? इस आयत से एक बात ये मालूम होती है कि शिर्क सारे आमाल को बर्बाद कर देता है। बिदात की तरफ आइए, बुखारी की और मुस्लिम की रिवायात इस सिलसिले में हैं, दो रिवायतें हैं। मन अमिल अमलन लैस अलैहि अमरुना फहुवा रद्द, जो कोई ऐसा अमल करे जिसका हमने हुक्म नहीं दिया, जिसके करने को हमने कहा ही नहीं, फहुवा रद्द, वो रद्द हो जाएगा। मन अहदथा फी अमरिना हाज़ा मा लैसा मिन्हु फहुवा रद्द, जिसने हमारे इस अम्र में, हमारे इस दीन में कोई ऐसी चीज निकाली जो इसमें पहले से नहीं थी, जो इसमें नहीं थी, वो रद्द हो जाएगी। शिर्क सारी इबादत को बर्बाद कर देता है, बिदात उस इबादत को बर्बाद कर देती है जिसमें शामिल हो जाती है। शिर्क और बिदात इंसान के आमाल, उसकी इबादत, उसकी हसनात, उसकी नेकियां, इन सब पर पानी फेर देते हैं। बताइए शैतान के लिए आसान काम क्या है? शराब पिलाने में लगा दे, जुआ खेलने में लगा दे, फिर मुसलमान आता है, अल्लाह माफ़ कर दे, गलती हो गई, छुट्टी। शैतान की पूरी मेहनत बर्बाद, उसको ऐसे काम में लगाओ कि वो नेकियां करता रहे और ये समझता रहे कि मैं नेक काम कर रहा हूं, उसके साथ एक ऐसा काम उससे करा दो नेकियां बर्बाद भी हो जाए, होश में भी ना आए, होश में ना आने पाए, ये समझता रहे कि मैं अच्छा काम कर रहा हूं, और ऐसा काम एक करवा दो कि सारी नेकियां एक साथ बर्बाद हो जाए। सबसे उसके लिए करवाने जैसा अमल कोई है, ऐसा अमल जिससे सारी इबादत बर्बाद हो जाए, सारी नेकियां बर्बाद हो जाए, ऐसा अमल है कौन सा? खुद अल्लाह ताला ने खबर दी, लइन अशरकता लयहबतन अमलक, अगर तूने शिर्क किया तेरा अमल बर्बाद कर दिया जाएगा। अमल करता रहे और बर्बाद अल्लाह के नजदीक होने वाला है, तुझसे शिर्क भी करवा दूंगा धोखे के जरिए से, धोखे के जरिए से। कोई सामने सामने आके मुसलमान से कहे चलो शिर्क करेंगे, मुसलमान कहे नहीं हम शिर्क नहीं करते, हमारे इस्लाम में मना है। भोला भाला मुसलमान काहे को शिर्क करेगा? हर मुसलमान को आम तौर से मालूम होता है शिर्क इस्लाम में मना है। जाहिर बात है शैतान ऐसा नहीं करेगा कि आके दावा दे चलो शिर्क करें, बल्कि वो शिर्क को मुजय्यन करेगा, खूबसूरत बना के पेश करेगा, ताकि शिर्क को बेशिर्क समझे, बिदात को बेबिदात समझे, बल्कि शिर्क ही को ईमान समझने लग जाए और बिदात को दीन समझने लग जाए। शैतान ने यही उम्मत के साथ में किया, और बहुत सारे अफराद न सिर्फ इस उम्मत के, पिछली उम्मतों की भी इसमें मुब्तला हो गए, पिछली उम्मतों में भी और सबसे पहली उम्मत में भी यही बात उसने की। उसने बातिल को हक बना के दिखाया, वो चीज़ जो अल्लाह के नज़दीक मबगूज़ है उसने अल्लाह के नज़दीक महबूब बनाकर उसको दिखाया।
अच्छे जज्बे का फायदा उठाते हुए इंसान को गलत अमल में डाल दिया है। आज के दर्स में, आज की इस गुफ्तगू में, आज के इस खिताब में, इस थोड़े से वक्त में इंशाल्लाह इसी बात पर हम गौर करेंगे कि ये जो बीमारी है जिसके साथ अगर आदमी मर जाए तो ये बीमारी उसको हमेशगी की जहन्नम का सबब बन जाती है। वो बीमारी आई कहाँ से इंसानों में? कोई आदमी कहेगा आई कहाँ से, क्या ज़रूरत है, बुरा है बस हो गया, आया कहाँ से, क्यों ज़रूरत क्या है? इसलिए कि तारीख हमेशा अपने आप को दोहराती है और ख़ुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बात कही अपने दौर के अतबार से भी। आपने कहा, मुस्लिम की हदीस है, बदा अलिस्लामु गरीबन व सयउदु गरीबन कमा बदा फतूबा लिलगुरबा। इस्लाम जब शुरू हुआ तो वो अजनबी था, वो फिर वैसा ही अजनबी हो जाएगा जैसा कि शुरुआत में था। तो खुशखबरी है अजनबियों के लिए। मुसनद अहमद की रिवायत में, उनासुन सालिहूना फी उनासिन सुइन कसीर मन यअसीहिम अक्सर मिम्मन युतीउहुम। ये थोड़े से नेक लोग होंगे बहुत सारे बुरों के बीच में, जो इनकी नहीं मानेंगे वो बहुत ज़्यादा होंगे उनके मुकाबले में जो इनकी मानेंगे। नहीं मानने वाले ज़्यादा होंगे, मानने वाले थोड़े होंगे। तो इस्लाम की शुरुआत हुई, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वही दीन पेश किया जो सारे नबियों का दीन था। शरअ लकुम मिनद्दीन मा वस्सा बिही नूहन, पूरे अम्बिया को जिक्र किया, ये वही दीन हमने तुमको दिया है जो नूह को दिया था अलैहिस्सलाम, और ये वही दीन है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का था, मिल्लत इब्राहिम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत अबीकुम इब्राहिम, ये वही मिल्लत है, ये वही दीन है जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम का दीन है। लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन में ऐसा तगय्युर व तबद्दुल, ऐसी तब्दीली, ऐसा चेंज हो गया कि जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ही के औलाद में से थे और आप खातमुन नबियीन थे, आप अफ़ज़लुल अंबिया, इमामुल अंबिया वल मुत्तकीन, आपने जब दावत शुरू की मक्का की गलियों में, मक्का के बाजारों में, तो वही कौम उसी ने कहना शुरू किया, अजालल आलिहा इलाहन वाहिदा इन हाज़ा लशयउन उजाब। इसने सारे माबूदों का एक ही माबूद बना डाला, तो बड़ी अजीब बात है, बड़ी अजीब बात है। सारे माबूद छोड़ो, एक माबूद पकड़ो, सारे माबूद छोड़ दो, एक ही अल्लाह की इबादत करो। इन हाज़ा लशयउन उजाब, क्या अजीब बात लाया है, कैसी अजीब बात लेकर आया, ये कौन सी नई नई बात लेकर आया। इसलिए कि बिगाड़ जब गालिब हो जाता है और बिगाड़ एक लंबे दौर तक बाकी रहता है तो फिर इस्लाह खुद बिगाड़ दिखाई देने लगती है। गलत बातें समाज में जब रच बस जाती हैं, रग रग में समाज की जब बस जाती हैं, फिर कोई आके फिर उसी पहली हालत पर जो बीमारी से पहले थी लाने की कोशिश करता है, तो वो खुद जो है वो खुद जहर दिखाई देने लगती है, वो दवाई दिखाई नहीं देती है। यही हमेशा से हुआ है। यही वजह है कि नूह अलैहिस्सलाम, उस बिगाड़ के बाद जब नूह अलैहिस्सलाम ने दावत शुरू की तो लोगों ने उनका, उनकी बात का इनकार किया। आइए देखते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम की जो कौम, इसलिए कि नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह के अम्बिया में से और अल्लाह के रसूलों में से पहले रसूल थे। अगरचा पहले नबी आदम अलैहिस्सलाम हैं लेकिन पहले रसूल नूह अलैहिस्सलाम थे। बुखारी की भी रिवायत है और इसी तरह से ख़तीब बगदादी ने वगैरह ने भी तारीफ है, इब्न असाकिर ने भी जिक्र किया उसको तारीख़ दिमश्क में सही सनद के साथ में हतनस से, कि अव्वल नबी उर्सिला नूह, सबसे पहले नबी जो रसूल बनाकर भेजे गए ये नूह अलैहिस्सलाम थे। और हदीस शफात में तो है ही है कि आप पहले रसूल हैं जिनको ज़मीन पर भेजा गया, यानी ज़मीन पर रिसालत अता की गई। तो पहले रसूल नूह अलैहिस्सलाम, इनकी कौम का बिगाड़ क्या था, या आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में बिगाड़ अगर आया तो वो किस बुनियाद पर आया, कैसे आया, आज के दर्स में इंशाअल्लाह दलाइल की रोशनी में कुछ बातें, वक्त की किल्लत है, मैं इंशाअल्लाह कुछ बातें जिक्र करना चाहूँगा और उससे क्या इस्तिफादा हमको होता है। बहुत सारे असबाब उसमें जितना गौर करें उसके लिए ज़्यादा है। छह बातें मेरे जहन में आई और उलमा ने जो जिक्र की मैंने जमा की,
कि नूह अलैहिस्सलाम के किस्से में और जिस तरह से उनकी कौम में शिर्क फैला, जिसको हम शिर्क फैला की बजाय शिर्क शुरू हुआ कह सकते हैं, इसलिए कि इससे पहले शिर्क का वजूद ही नहीं था। शिर्क की जो शुरुआत हुई इंसानियत में, बनी आदम में, इब्ने आदम में, आदम अलैहिस्सलाम की औलाद में, पहला मौका कहाँ से शिर्क शुरू हुआ, ये गंदगी इतनी बड़ी बुराई आई कहाँ से, कैसे शुरू हुआ, इसको जानना ज़रूरी है ताकि हम ध्यान दें कि कैसे बिगाड़ आता है, ताकि कहीं हमारे समाज में तो नहीं आया। जिन असबाब की बुनियाद पर उसको पनपने का मौका मिला, जिसको मौका मिला आने का समाज में, कहीं हमारा समाज भी तो उन कमज़ोरियों का हामिल नहीं है, ये देखना ज़रूरी है। और वो चीज़ें हमको अपने अंदर से निकालनी पड़ेंगी जिनकी बुनियाद पर शैतान के लिए आसान हो जाता है कि गुमराह करके शिर्क को बिदात में मुब्तला करते हैं। आइए देखते हैं वो क्या बातें हैं। नूह अलैहिस्सलाम की कौम 5 माबूदों को पूजती थी। وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونصرا। 5 था वहां पर। وقالوا لا تذرن آلهتكم, नूह अलैहिस्सलाम दावत देते थे छोड़ो इनको, जाहिर बात है जवाब में वो क्या कहेंगे, मत छोड़ो इनको। मालूम हुआ तौहीद ऐसे माबूदों से छुड़ाना लाजिम कर देती है जो अल्लाह के साथ जिनकी इबादत की जाती है। وقالوا لا تذرن آلهتكم, नूह अलैहिस्सलाम की कौम के जो बड़े लोग थे जिनका गलबा था, जिनका असर था समाज में, कहने लगे छोड़ना मत, ला तदरुन आलिहतकुम, अपने माबूदों को छोड़ना नहीं, इनकी बातों में मत आ जाना, अपने माबूदों को छोड़ना नहीं। कौन से माबूद? वद्दन, वद्द, सुवा, यगूथ, यऊक और नस्र, इन पांचों को बिल्कुल छोड़ना नहीं, इनको पकड़े रहना है, इन पे जमे रहना, इनकी इबादत करते रहना, इनकी बातों में नहीं आना जो कहते हैं कि शिर्क है। وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونصرا, ये कौन लोग थे, ये क्या चीज़ें थी? अगर हम गौर करें कि 5 माबूद जो नूह अलैहिस्सलाम की कौम में माबूद बने, क्या लकड़ी पत्थर थे, क्या चांद सितारे थे, क्या थे? इब्ने अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु जो हिब्रुल उम्मा है, उम्मत के मुफस्सिर, जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा था अल्लाहुम्मा फक्किहु फिद्दीन व अल्लिमहु तअवील, ए अल्लाह इसको दीन की समझ दे, इसको कुरान की तफसीर का इल्म दे, बुखारी ने इसको रिवायत किया है, अल्लाहुम्मा अल्लिमुल हिकमा, ए अल्लाह इसको हिकमत अता फरमा, कई दुआएं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इब्न अब्बास के लिए। इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला के बारे में कहते हैं कि अस्मा और रिजाल सालिहीन फी कौम नूह, ये 5 लोग जो थे ये कोई लकड़ी पत्थर नहीं थे, ये कौम नूह में नेक लोगों के नाम थे, ये सालिहीन थे, ये अल्लाह वाले थे, नेक लोग, कौम नूह के नेक सालिह लोग थे। अस्मा और रिजाल सालिहीन फी कौम नूह फलम्मा हलकू, जब इनकी मौत हो गई, जब इनकी वफात हो गई, अवहा शैतान इला कौमिहिम, शैतान ने उनकी कौम की तरफ ये वही की, ये वसवसा उनके दिलों में डाला। क्या वसवसा डाला? अनिनसिबु इला मजालिसिहिम अल्लती कानू यजलिसूना फीहा अंसाबन, जहाँ उनकी बैठक हुआ करती थी इन अल्लाह वालों की। देखिए औलिया का इकरार व तअज़ीम ये अपनी जगह पर है, सालिहीन जो अपनी ज़िंदगी में ईमान और तक्वा का सबूत दें, अल्लाह के हुक्मों को पूरा करने में दूसरे लोगों से सबकत ले जाएं, ऐसों का इकराम खुद कुरान में मौजूद है, इन्ना अकरमकुम इंदल्लाह यत्काकुम, मुत्तकीन का इकराम खुद अल्लाह ताला ने जिक्र किया है। औलिया अल्लाह का हम इनकार नहीं करते हैं, न विलायत का करते हैं, न करामात का करते हैं, लेकिन यहाँ जो मसला पेश आया ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी जिक्र कर रहे हैं कि मसला हुआ क्या है। अस्मा और रिजाल सालिहीन फी कौम नूह, ये नेक लोग थे जो कौम नूह में थे,
جب ان کی وفات ہو گئی, جب ان کی موت ہو گئی, شیطان کو موقع ملا, کوئی تو موقع اس کو ملے, یہ موقع اس کو ملا. اس نے ان کی طرف یہ دل میں بات ڈالی, یہ وسوسہ ڈالا, یہ پیغام ان کو دیا. کیا پیغام دیا؟ اوحا الی قومہم, ان کی قوم کی, فلما ہلکوا اوحا الشیطان الی قومہم, جب ان کی موت ہو گئی شیطان نے ان کی قوم کی طرف یہ وسوسہ ڈالا, وحی بھیجی. ان انسبوا الی مجالسہم التی کانوا یجلسون فیہا انصابا, کہ ان کی جو مجلس ہے ان مجالس میں جن میں وہ بیٹھا کرتے تھے وہاں ان کے انصاب بناؤ, ان کے بت بناؤ, ان کے بت بناؤ. اور وسموها باسمائهم, اور ان کا نام بھی ان کا نام رکھو, جو ان کا نام کو ان کا نام, بتوں کے نام وہی رکھو جو بزرگوں کے نام تھے. بزرگوں کے نام بتوں کو دیے گئے, کیوں؟ یادگار کے طور. ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ففعلوا, کیا انہوں نے, جیسے شیطان نے بتایا, جیسا وسوسہ دل میں ڈالا ویسا انہوں نے کیا. فلم تعبد, ابھی بھی ان کی عبادت نہیں ہوئی تھی. حتی اذا ہلك اولئک وتنسخ العلم عبدت, یہاں تک کہ جب یہ لوگ مر گئے جنہوں نے وہ بت بنائے تھے, یہ بت بنائے تھے, یہ لوگ مر گئے, اور وتنسخ العلم, وتنسخ العلم, وہ علم دھندلا ہو گیا. حافظ ابن حجر فتح الباری میں کہتے ہیں کہ وہ علم, خصوصاً وہ علم کے کس مقصد سے یہ بنائے ہیں, ان بتوں کو یہاں رکھا کیوں ہے, وہ علم چلا گیا. تو پھر کیا ہوا, ان کی عبادت شروع ہو گئی, ان کی عبادت شروع ہو گئی. شیطان نے پہلے دلوں میں ڈالا کہ یہ جو بزرگ تمہارے ہیں ان کی مورتیاں بناؤ, اور ان کو اپنے, ان کی جہاں بیٹھک ہوا کرتی تھی, جہاں نشست و برخاست جو بھی تھا ان کا, وہاں رکھو تاکہ تمہارے لیے یادگار قائم ہو بزرگوں کی. یادگار بعد میں کیا ذریعہ بن گئی, شرک کا ذریعہ بن گئی. کیوں؟ اس لیے کہ بعد کی قوم کو یاد ہی نہیں رہا یہ تھا کیوں. آج بھی آپ دیکھیں بہت سے مسلمان, بہت سے لوگ جو بعض اوقات شرک میں مبتلا ہوتے ہیں, وہ رسمی طور پر اعمال کرتے رہتے ہیں, ان کو نہیں معلوم ہوتا کہ یہ ہوا کیوں. بہت ساری چیزیں جو مسلمان آج کرتے ہیں جن کی قرآن و سنت میں کوئی بنیاد موجود نہیں, کوئی بنیاد موجود نہیں. ان سے آپ پوچھے کیوں کرتے ہیں, کوئی ہمارے ابا کرتے تھے, ہمارے ابا کرتے تھے. آپ کے ابا کیوں کرتے تھے, دادا کرتے تھے. یہی سلسلہ چلتا ہے, کسی کو نہیں معلوم کیوں ہو رہا ہے. اس لیے کہ معلوم نہیں ہوتا ہے وجہ اور سبب کیا ہے. اکثر اوقات ہوتا یہ ہے کہ ایک انسان عبادتی عمل کرتا ہے لیکن وہ نہیں جانتا ہے کہ اس کی اصل بنیاد کیا ہے, اور باپ دادا کے عمل کو وہ اپنے لیے استناد بناتا ہے, دلیل بناتا ہے. شیطان نے یہاں یہی کیا, اس نے پہلی قوم سے ایک کام کروایا, پہلی نسل سے ایک کام کروایا, اور دوسری نسل کے پاس وہ علم باقی نہیں رہا کہ اس کا سبب کیا ہے. اور دوسری نسل کے بارے میں ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ فلم تعبد حتی اذا ہلك اولئک وتنسخ العلم عبدت, کہ جب وہ علم چلا گیا, وہ سبب چلا گیا, کیوں ایسا کیا گیا تھا, کیوں یہ بنایا گیا تھا, کیوں یہ بت نصب کیے گئے تھے, جب یہ علم ختم ہو گیا تو پھر بعد کی جو قوم ہے وہ انہی کی عبادت کرنے لگی. اس روایت کو امام البخاری نے کتاب التفسیر میں سورہ نوح کی تفسیر میں ذکر کیا ہے. ایک دوسری روایت میں اس معاملے پر اور شیطان کا جو عمل تھا بھڑکانے میں اور گمراہ کرنے میں, اس پر مزید روشنی پڑتی ہے, جس کو ابن جریر الطبری نے اپنی تفسیر میں اور ابن کثیر رحمہ اللہ نے اپنی تفسیر میں, تفسیر ابن کثیر میں ذکر کیا ہے انہی آیات کے تحت. محمد ابن قیس تابعی ہیں, کہتے ہیں کہ اس آیت کی تفسیر میں وَيَغُوثَ وَيَعُوقَ وَنَصْرَ کے ضمن میں کہتے ہیں كَانُوا قَوْمًا صَالِحِينَ بَيْنَ آدَمَ وَنُوحٍ, یہ جو پانچ جن کا ذکر کیا گیا, ود, سواء, یغوث, یعوق اور نصر, كَانُوا قوما صالحین بین آدم و نوح, آدم علیہ السلام
और नूह अलैहि सलाम के बीच में ये सालेह लोगों के नाम थे, ये नेक लोग थे, बुजुर्ग थे, अल्लाह वाले थे। वकान लहुम अतबा यक्तदून बिहिम, और बहुत से लोग इनकी बात मानने वाले, इनकी इक्तदा करने वाले, इनकी पैरवी करने वाले थे। फलम्मा मातु, जब इसकी इनकी मौत हो गई, जब इनकी वफात हो गई, काला अस्हाबुहुम अल्लज़ीन कानू यक्तदून बिहिम, इनकी मानने वाले, इनकी पैरवी करने वालों ने आपस में कहा, लौ सव्वरनाहु कान अशवक लना इला अलइबादा इज़ा ज़करनाहु, अगर इनकी मूर्तियां हम बना ले तो इबादत में हमारे लिए इनको देख के शौक पैदा होगा। बेइन ही इबारत में जिक्र कर रहा हूं, लौ सव्वरनाहु लकान अशवक इलैना फिल इबादा इला अलइबादा, कि अगर इनकी तस्वीरें, इनकी सूरतें, मूर्तें हम बना लें तो इबादत में बड़ा शौक पैदा होगा। क्यों? अच्छों को देख के अच्छा याद आती है। अब जब इनकी मूर्ति देखेंगे याद आएगा, हाँ ये वो बुजुर्ग हैं, ये ऐसे थे, अल्लाह वाले थे, जिक्र करते थे और नमाजें पढ़ते थे, ये अमल करते थे, ये अमल करते थे। इनको देख के इनके अमाल याद आएंगे, इनके अमाल याद आएंगे, उन अमाल की अजमत दिल में पैदा होगी, अजमत पैदा होगी, अमल करना आसान होगा। लकान अशवक लना इला इबादा, इबादत का शौक पैदा हमारे अंदर। नीयत कितनी अच्छी है, अच्छी नीयत से उन्होंने उनकी मूर्तियां, तस्वीरें बनाई। फसव्वरूह, मोहम्मद इब्न कैस कहते हैं फसव्वरूह, उन्होंने इनकी तस्वीरें, मूर्तें बना ली। फलम्मा मातु, जब इनकी मौत हो गई, जब इनकी मौत हो गई बनाने वालों की, वजाअ आखरून, और दूसरे आए उनकी बाद, उनकी अगली नस्ल आई, दब्बा इलैहिम इबलीस, इबलीस उनके पास आया, इबलीस उनके पास आया, فقال انما كانوا يعبدونهم وبهم يسقون وبهم يسقون المطر, इबलीस ने आगे कहा कि ये जो हैं तुम्हारे बाप दादा जो भी तुमसे पहले थे, ये तो इन्हीं की इबादत करते थे और इन्हीं के तुफैल, इन्हीं के वसीले तो तुम पर बारिश होती थी। इसीलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खास तौर से बारिश की निस्बत अल्लाह की तरफ की है, तुम तौबा करो, रुजू करो और तक्वा व ईमान इख्तियार करो और मेरी इताअत करो, तो फिर अल्लाह ताला बार युरसिल समा अलैकुम मिदरारा, अल्लाह मिदरारन लगातार सही औकात में, सही मकदार में, सही अंदाज में बारिश बरसाएगा। मिदरार के माना उलमा ने जिक्र किए, सही वक्त पर, सही अंदाज में और सही मकदार में, कि तुम आराम कर रहे होगे, काम के औकात नहीं, बारिश होगी। ऐसी बारिश नहीं कि भाग ले जाए, इतनी नहीं होगी, ऐसी नहीं कि हलाकत हो जाए, ऐसे अंदाज से नहीं होगी, थोड़ी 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 होगी, सही होगी एकदम। इनके दिलों में बात डाली, यही तो है जिनकी तुम्हारे बाप दादा इबादत करते थे और इन्हीं वबिहिम युस्कौन अलमतर, इन्हीं के जरिए से तो तुमको बारिश मिलती थी, इसलिए कि बारिश चाबी है, बारिश चाबी है सारी खैर की पैदावार, उसके लिए बारिश चाबी है, चाबी है। इसी तरह से दुनिया की सारी सिनातें, बारिश नहीं होगा सारा मामला ठप हो जाएगा, बारिश रुक जाए तो कैसे लोग तिल मिलाने लगते हैं, वरना भूले रहते हैं बारिश को, थोड़ी थोड़ी बहुत हो जाए तो लोग कहते हैं कीचड़ हो गया, ये हो गया, बारिश जब बिल्कुल बंद हो जाए तो दोनों हाथ उठा के अल्लाह से बारिश मांगते हैं, छतरी वाले अब बारिश मांगने लग जाते हैं। अब बारिश जो है वो बिहिम युस्कौन अलमतर, यही तो है जिनसे तुमको, जिनके वसीले से, जिनके तुफैल, यहाँ बा जो आया है ये इसी के लिए आया है, वो बिहिम युस्कौन अलमतर, इन्हीं के तो तुफैल, इन्हीं के तो जरिए तुमको बारिश मिलती थी। फिर फअबदूहुम, तो जब शैतान ने उनके दिलों में बात डाली, बिला तहकीक उस दिल के ख्याल को मान लिया, शैतान के वसवसे को तस्लीम कर लिया और उसके बाद उनकी इबादत में लग गए। इब्न कसीर ने और इब्न जरीर और तबरी ने और इसी तरह से दूसरे मुहद्दिसीन ने इस ज़िमन में इसको जिक्र किया है। ये दो वाक़यात हैं, ये दो रिवायतें हैं, एक बुखारी की, एक तफसीर इब्न कसीर की, एक अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला की और एक मोहम्मद इब्न कैस अत्ताबई इनकी रिवायत। इन दो रिवायतों में अगर आप गौर करें बहुत ही अहम और कीमती बातें हमको मिलती हैं। इंसानी तारीख का वो पन्ना, इंसानी तारीख का वो मकाम जहाँ से गुमराही की इब्तिदा हुई है,
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيل. وہ کون سا پوائنٹ ہے, وہ کون سا نقطہ ہے جہاں سے انسانیت اس سیدھی راہ کو چھوڑ کے بھٹک گئی. کان الناس امۃ واحدہ, اللہ نے کہا فبعث اللہ نبیین مبشرین ومنذرین, لوگ ایک ہی امت پر تھے لیکن دوسری جگہ کہا وما کان الناس الا امۃ واحدہ, لوگ تو بس ایک ہی امت تھے. فاختلفوا, پھر انہوں نے اختلاف کیا, اختلاف میں پڑ گئے, نبوی تعلیم سے ہٹ گئے, اس وحی سے ہٹ گئے جو آدم علیہ السلام اور ان کے بعد دوسروں کو دی گئی تھی, اس توحید سے ہٹ گئے, اس صراط سے ہٹ گئے. وہ کون سا مقام تھا, کہاں سے بگاڑ شروع ہوا کہ بڑھتا ہی گیا بڑھتا ہی گیا, پھر انسانیت کی تاریخ میں کسی بھی دور میں شرک ختم نہیں ملتا ہے, شرک ہی شرک ہر دور میں. بلکہ وَمَا يُؤْمِنُ أَكْثَرُهُمْ بِاللَّهِ إِلَّا وَهُمْ مُشْرِكُونَ, اکثریت کے بارے میں اللہ کا فتویٰ, اکثریت کے بارے میں اللہ کا فیصلہ کہ ان کی اکثریت اللہ پر ایمان لا کے بھی شرک کرتی ہے. انسانوں کا حال اللہ نے بیان کیا, عرب کے مشرکین کے بارے میں کہا اللہ پر ایمان لاتے ہیں اللہ کا انکار نہیں کرتے ہیں, اللہ پر ایمان لاتے ہیں لیکن شرک کے ساتھ کیا فائدہ. الَّذِينَ آمَنُوا وَلَمْ يَلْبِسُوا إِيمَانَهُمْ بِظُلْمٍ, شرک ایمان کے ساتھ جب مل جائے ایمان کو برباد کر دیتا ہے, ایمان قبول نہیں ہوتا ہے. شرک جب عبادات کے ساتھ مل جاتا ہے عبادات کو برباد کر دیتا ہے, عبادات نفع نہیں پہنچاتی ہے. یہ وہ مقام ہے, یہ وہ موقع ہے, یہ وہ جگہ ہے, یہ وہ حصہ ہے تاریخ کا جہاں سے انسانیت شرک کی اس راہ پر نکل گئی جس سے انسانیت جو ہے آج تک نکل نہیں پائی. اسے ہم دیکھیں گے کیا کیا باتیں ہمارے سامنے آتی ہیں. نمبر ایک, کیا پرابلم ہے, اس لیے سمجھنا بہت ضروری ہے, اگر نہیں سمجھیں گے اس کو تو بہت ساری برائیوں سے بچنا انسان کے لیے مشکل ہوگا. ان دو روایتوں سے اور نوح علیہ السلام کی قوم کی گمراہی, ان کا بگاڑ, ان کا فساد, ان کی بربادی, اس کے اسباب کیا تھے, ان پر غور کرتے ہیں وہ کیا غلطیاں انہوں نے کی کہ خود وہ بھی اور ان کے بعد انسانوں کی تاریخ میں ہمیشہ ایک باب کھل گیا, شیطان کا عمل مضبوط ہو گیا, اس کو ایکسپیرینس مل گیا گمراہ کرنے کا, بھٹکانے کا, اور انسانوں کو برائی سے اس سے بڑھ کر اگلی برائی میں مبتلا کرنے کا. وہ کیا کمزوریاں تھیں, ان پر ہم غور کرتے ہیں. بہت کم وقت ہے, اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے, یہ باتیں اگر ہمارے سامنے آئیں اور اس کو ہم سمجھیں تو بہت ساری برائیوں سے بچنا ہمارے لیے آسان ہو جائے گا, اور بہت ساری گتھیاں جو جلدی سمجھ میں نہیں آتی, بہت سارے لوگوں کو سمجھاؤ سمجھ میں نہیں آتا. اگر غور کریں, ایک انسان کھلے ذہن سے غور کرے, دیکھیے کھلے ذہن سے غور کرنا انسان کے لیے بہت سارے مشکل حقائق آسان کر دیتا ہے, ورنہ تعصب کے ساتھ ایک انسان اگر سوچنے کی کوشش کرے, سمجھنے کی کوشش کرے, اکثر اوقات فائدہ نہیں ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ مجھ کو اور آپ سب کو ایمانداری کے ساتھ میں اور انصاف کے ساتھ میں غور و فکر کرنے کی توفیق عطا فرمائے. پہلی غلطی جو انہوں نے کی قوم نوح سے, جو پہلی غلطی ہوئی وہ یہ تھی کہ انہوں نے ایک ایسے عمل کو جس کا ثبوت نہیں تھا اس کو اپنے گمان سے اچھا بنا لیا, یا اس کو دوسرے الفاظ میں اگر میں کہوں تو انسان کی نیت کا اچھا ہونا اس کے گمراہی سے بچنے کی یقینی ضمانت نہیں ہے. اس کو پھر سے میں کہتا ہوں, یاد رکھیں, انسان کی نیت کا اچھا ہونا, اچھی نیت سے کوئی عمل شروع کرنا, اچھی نیت کی بنیاد پر کچھ کرنا, ضروری نہیں کہ آدمی گمراہ نہیں ہوگا. کیوں, نیت اچھی ہے نا, اس کی نیت اچھی ہے پھر بھی گمراہ ہو سکتا ہے. غور کیجئے, نوح علیہ السلام کی قوم کی نیت کیا تھی, اگر ہم ان کی مورتیں بنا لیں لَكَانَ أَشْوَقَ لَنَا إِلَى الْعِبَادَةِ, عبادت میں ہم کو بہت شوق پیدا ہوگا. نیت کیسی گندی نیت ہے, اچھی نیت ہے, بہت بہت عمدہ نیت, اللہ کی عبادت کی نیت ہے, اور تھوڑی نہیں بہت شوق پیدا کرنا عبادت کا, نیت اچھی ہے ہوئے گمراہ.
इसलिए एक बात मालूम हुई, बहुत सारे लोगों से आप कहें अरे भाई ये साबित नहीं है, ये अच्छा नहीं है, ये गलत है, ये इसकी दलील नहीं है, हमें नीयत अच्छी है। नीयत अच्छी है, नीयत का अच्छा होना अमल के अच्छा साबित करने के लिए काफ़ी नहीं है, उसमें सुन्नत का होना भी ज़रूरी है। जब तक के इंसान के अमल में इखलास नीयत और इत्तिबाए सुन्नत ना हो, उसका अमल अल्लाह के नज़दीक मकबूल नहीं है। जन्नत के लिए दो चीज़ें चाहिए, इखलास नीयत, इत्तिबाए सुन्नत, फिर जन्नत, नहीं तो जन्नत नहीं। यहाँ वही मुसीबत हो गई, नीयत अच्छी थी लेकिन अमल कैसा था? अमल नबी का बतलाया हुआ नहीं, अमल शैतान का बतलाया हुआ, लेकिन उनको लग रहा था कि हम खुद सोच रहे हैं, क्योंकि शैतान दिल में वसवसे डालता है, इंसान को समझ में भी नहीं आता है। इंसान बाद अवकात समझता मैं खुद सोच रहा हूँ, लेकिन दिल में शैतान का ख्याल होता है जो गुमराह करना चाहता है, शहवात हों या शुबहात हों या फिर इसी तरह से वलालात हों, इंसान के दिल में ख्याल आते हैं, शैतान डालता है। उनकी नीयत अच्छी थी, इबादत का शौक़ पैदा होगा, लेकिन इबादत के शौक़ की नीयत से जो बुत बनाए वो अल्लाह की इबादत में शौक़ की बजाय शिर्क की तरफ ले गए। शौक कहाँ चला गया? शिर्क की तरफ। तो इससे एक बात ये मालूम हुई कि इंसान की सिर्फ नीयत अच्छी हो कुछ भी करे नहीं चलेगा, नीयत अच्छी हो कुछ भी करे नहीं चलेगा, नीयत भी अच्छी हो उसका तरीका भी अच्छा हो तभी गुमराही से इंसान बच सकता है। इसकी दो मिसालें दूंगा, एक मिसाल तीन सहाबी इख्तसारन जिक्र कर रहा हूँ, तो उनको जिक्र नहीं करूँगा इसलिए कि वक्त बहुत हमको ज़्यादा चला जाएगा, फिर सवाल जवाब भी जो है हमको देखना है। तीन सहाबी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर के पास आए, आपके अजवाज से इबादत के बारे में पूछा, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत क्या है? उन्होंने बताया ऐसा ऐसा रात में इबादत करते हैं, घर में इतनी इबादत। كأنهم تقالوها सहाबी कहते हैं उनको थोड़ा कम लगाओ, क्योंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुजाहदा करते थे लेकिन आप उम्मत के लिए उस्वा भी थे, ऐसा उस्वा पीछे छोड़ा कि उम्मती के लिए आसानी रहे, बहुत करते अगर उम्मत को करना लाजिम होता तो मुसीबत हो जाती। आप रहमतुल्लिल आलमीन थे, आप ऐसा अमल करते थे कि हर उम्मती कर सके। كأنهم تقالوها उनको थोड़ा लगाओ, वो थोड़ा इतना भी काम है इतना थोड़ा, लेकिन उन्होंने उसकी अच्छी तौजीह की। उन्होंने कहा आई नहनु मिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कहाँ अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम कहाँ नबी कहाँ, और अल्लाह ताला ने तो आपकी मगफरत ही कर दी है तो फिर आपको इबादत की ज़रूरत क्या है। सहाबा बड़े अच्छे लोग थे, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में सोचा उन्होंने थोड़ा सही, लेकिन हमारे नबी का अमल कहाँ, थोड़ा अमल हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करें सारी उम्मत की सारी इबादत पर फ़ौक है, सारी उम्मत की सारी इबादत से बढ़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक नेकी है, कहाँ हम कहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आपकी तो मगफिरत भी हो चुकी है, ना भी करें तो कोई मसला नहीं। एक ने उसमें से कहा मैं रोज़ाना रात में जागूँगा, रोज़ाना रात में क़ियाम करूँगा, रात भर जागूँगा, रात में सोऊँगा नहीं, रात भर तहज्जुद पढ़ूंगा, इबादत करूंगा अल्लाह की। दूसरे ने दिन की इबादत ली, कहा मैं हमेशा रोज़ा रखूंगा, असूम वला उफ्तिर, मैं हमेशा रोज़ा रखूंगा, कभी रोज़ा छोड़ूंगा नहीं। तीसरे ने कहा दिन ले लिया रात ले लिया मैं अगर, उसने कहा वला अतज़व्वजु अबदन, मैं निकाह ही नहीं करूँगा, न दिन का माश का मसला हो न रात का हुकूक का मसला हो, मसला ही ख़त्म, निकाह ही नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब सुना बाहर आए, आपने तुम हो तुमने ऐसा ऐसा कहा है, अंतुम लदीना कुल्तुम कदा वकदा, तुम लोग ऐसा कह रहे थे, हाँ कहा कि ऐसा नहीं है, मैं तुम में सबसे ज़्यादा अल्लाह को डरने वाला और अल्लाह के ताल्लुक से तकवा वाला इन्नी लअख्शाकुम बिल्लाहि व अत्ताकुम लह, खशियत कल्बी डर दिल का डर और तकवा आमाल में परहेजगारी के अतबार से वाहिर व बातिन के अतबार से खशियत और तकवा से बिल्कुल लबरेज ज़िंदगी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, सबसे ज़्यादा तुम में अल्लाह से डरने वाला मैं, सबसे ज़्यादा परहेजगार मैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन मेरा हाल ये है कि मैं रात में इबादत करता भी हूँ, क़याम करता हूँ, सोता भी हूँ, मैं रोज़ा रखता भी हूँ नहीं भी रखता हूँ,
और देखो मैं निकाह भी करता हूं। फमन रगिब अन सुन्नति फलैसा मिन्नी, तो जो मेरे तरीके से मेरी सुन्नत से बेरंगबती करे मुझसे नहीं, मेरा उसका कोई रिश्ता नहीं। फलैसा मिन्नी का जो कुव्वत है उसमें, जैसे हम कहते हैं हमारी जबान में भी कहते, उसका मेरा कोई रिश्ता ही नहीं, खत्म। यानी एकदम नापसंदीदगी का अंदाज है। फमन रगिब अन सुन्नति, जो मेरी सुन्नत से एराज करे, मुंह मोड़े, उसको कम समझे, उससे दूर हो, उसको छोड़ के कुछ और तलाश करे, फमर रगिब अन सुन्नति फलैसा मिन्नी, उससे नहीं है, उसका मेरा कुछ नहीं। इसको इमाम अल बुखारी मुस्लिम दोनों ने रिवायत किया है। जरा गौर कीजिए इसके ऊपर, साहबा की नीयत कैसी है? बहुत अच्छी नीयत है, गुनाह करने के लिए रात में जाग रहे हैं, नऊज बिल्ला, दिन में माश की वजह से सोच रहे हैं कि मैं दिन में ऐसा ऐसा काम करूंगा, बहुत काम पे जाऊंगा, रोज सुबह से लेके जाऊंगा तो रात को ओवर टाइम करके आऊंगा। नहीं, दिन इबादत, रात इबादत, इबादत का शौक, आपस में एक दूसरे पर इबादत में सबकत ले जाना चाह रहे हैं और मुजाहदा बहुत करना चाह रहे हैं। मुजाहदा बहुत हो, नबी के तरीके से हटा हुआ हो, ऐसा मुजाहदा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पसंद नहीं। अल्लाह को कैसे पसंद आएगा, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पसंद वही थी जो अल्लाह की पसंद है। मुजाहदे की कसरत अगर सुन्नत से आज़ाद हो जाए मकबूल नहीं, मुजाहदे में गुलू अल्लाह को उसके रसूल को पसंद नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि फमर रगिब अन सुन्नति फलैसा मिन्नी, जो मेरी सुन्नत से एराज करे मुझसे नहीं। मालूम वो करना चाह रहे नेकी, रोज़ा इबादत नहीं है, नमाज इबादत नहीं है, और बीवी से दूर रहना नीयत क्या है? नीयत अच्छी है, नीयत का अच्छा होना अमल को अच्छा नहीं करता है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको सराहा नहीं, देखो मेरे उम्मती बाद वालों के लिए नमूना बन जाएंगे, रात भर जागने वाले, दिन भर रोज़ा कभी छोड़ने वाले नहीं, निकाह से ही दूर भागने वाले, कितने अच्छे लोग हैं, ये नहीं कहा, बल्कि कहा कि फमर रगिब अन सुन्नति फलैसा मिन्नी। एक बात ये मालूम हुई कि एक इंसान बाद औकात उसकी निगाह आमाल की कसरत पर होती, बहुत ने किया, उसमें सुन्नत देखना ज़रूरी है। यहाँ भी वही हुआ, उनके अंदर जज्बा था, नूह अलैहि सलाम की कौम, जज्बा सही लेकिन अमल, अमल, अमल मनमाना, मनमानी कहाँ तक ले जाती है। और इससे एक बात ये समझ में आती है कि अगर वही से आज़ाद होकर इबादत इंसान करने लग जाए, दरवाज़ा खोल दे, तो बिदात बाज़ औकात शिरकियात तक ले जाती हैं, जिसकी पहली मिसाल नूह अलैहि सलाम की कौम है। शुरू कहाँ से हुआ? बिदात से, नया अमल अपने दिल से कर रहे हैं, इबादत का उनकी उनकी नीयत इबादत की नहीं है, इनकी इबादत करेंगे नहीं, लेकिन अल्लाह की इबादत की नीयत से किया हुआ वो अमल जो नबी की रहबरी से आज़ाद हो जाए, अल्लाह की तरफ से उसमें कोई रहबरी नहीं है, जिसमें शैतान का वसवसा शामिल हो गया है, वो बाज़ औक़ात इंसान को शिर्क तक ले जाता है। ये हमको नूह अलैहि सलाम के किस्से से मिलता है। दूसरी मिसाल लीजिए, अबू मूसा आशारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मस्जिद में गए, देखा कुछ लोग बैठे हैं जिक्र कर रहे हैं, हल्का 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 नमाज के इंतज़ार में, और उनमें से एक आदमी हर हल्के में कंकरियां रखी हुई, इमाम अद्दारिमी ने इसको अपनी किताब सुनन अद्दारिमी में जिक्र किया है, सामने कंकरियां रखी हुई हैं, और उनमें से कहता कहो अल्लाह अकबर 100 बार, 100 बार अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर गिनते उस पर, कहते 100 बार यूँ कहो ला इलाहा इल्लल्लाह कहो, फिर वो गिनते हैं उसको 100 बार सुबहान अल्लाह कहो, 100 बार सुबहान अल्लाह। इन्होंने देखा अब्दुल्लाह अबू मूसा अशारी रज़ी अल्लाह तआला देखा, अब उनके लिए मामला इल्तिबास वाला हो गया, कन्फ्यूजन वाला, अमल दिख रहा तो अच्छा लेकिन था नहीं पहले से, जिक्र करना गलत नहीं लेकिन जिक्र की शक्ल गलत, अमल साबित लेकिन अमल का तरीका ये ढांचा साबित नहीं। तो अपने से ज़्यादा इल्म वाले की तरफ रुजू किया, कौन? अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ी अल्लाह तआला, गए घर पे, आए नहीं थे, इंतज़ार में रहे, घर के बाहर जब आए तो कहा या अबा अब्दुर्रहमान, ए अबू अब्दुर्रहमान, एक अमल मैंने देखा मस्जिद में जो हो रहा है और देखने में तो अच्छा है लेकिन नया है,
मैं मुझको उसमें मुनकर दिखाई दिया, यानी अजीब नया है, मैं इससे पहले इस अमल को देखा नहीं हूँ, कहीं सबूत नहीं है, लेकिन ये खैर ही है, जिक्र करना तो खैर ही है। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला से पूछा तो उन्होंने कहा कि तुमने क्या कहा? कहा मैंने कुछ भी नहीं कहा, मैंने सोचा क्यों ना आपसे बयान करूँ, आप ही चल के देख लें, अगर आप चलेंगे तो आप ही देख लेंगे क्या हो रहा है। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया कि तुमने उनसे क्यों ना कहा कि इसकी बजाय अपने गुनाह गिन लो, तो कम से कम मैं जमानत लेता हूँ कि इनके गुनाहों की अल्लाह ताला इनकी नेकी को बर्बाद नहीं करेगा। ये गिनने की बजाय गुनाह गिनो अपने। फिर चले इनके साथ में मस्जिद में आए और जाकर हल्के पर ठहर गए। अब उधर क्या है, क्या कर रहे? उन्होंने कहा कि ए अबू अब्दुर्रहमान, हम अल्लाह का जिक्र करते हैं। अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने जो जुमला कहा, मैं मुनासिब समझता हूँ कि आप उसको सुने, बेआईनी नहीं। उन्होंने कहा वैहकुम, बुरा हो तुम्हारा, या उम्मत मुहम्मद, ए उम्मत मुहम्मद, मा असरा हलकतकुम, कैसी जल्दी तुम हलाकी की तरफ निकल गए, कैसे जल्दी तुम हलाकत की तरफ निकल गए। मा असरा हलाकत वल्लज़ी नफ्सी बि वहाज़िही सियाबुहु लम तुबला हाउलाई सहाबतु नबीकुम मुतवाफिरून, ये सहाबा हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, इतने ज्यादा सहाबा, और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कपड़े अभी पुराने नहीं हुए और आपके बर्तन अभी नहीं टूटे। ये सहाबी कह रहे हैं, इतने सारे सहाबा तुम्हारे बीच में हैं और अल्लाह की नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात को भी लंबा ज़माना नहीं गुजरा है, आपके अभी बर्तन नहीं टूटे, कपड़े आपके पुराने नहीं हुए, और वल्लज़ी नफ्सी बियदी, उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, इन्नकुम लअला मिल्लतिन हिया अहदा मिन मिल्लति मुहम्मदिन औ मुफ्ततिही बाबिल दलाल, कि उस ज़ात की कसम जिसके हाथ में मेरी जान है, या तो ऐसा है कि तुम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा बढ़ के, आपसे बढ़ के हिदायत पर हो, या फिर तुम गुमराही का दरवाज़ा खोल रहे हो, दो में से एक, या तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ज़्यादा हिदायत पर तुम, ये डांट है, इकरार नहीं है, डांट है, तो अपने आप को ज़्यादा हिदायत पर समझते हो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, या फिर ये हाल है और जो कि यकीनी था कि तुम गुमराही का, दलालह का दरवाज़ा खोल रहे हो। उन्होंने जवाब में कहा वल्लाहि या अबा अब्दुर्रहमान मा अरदना इल्लल खैर, अक्सर औकात यही जवाब हमारे बहुत सारे भाइयों की तरफ से मिलता है, जब भी किसी बात से मना किया जाए, साबित नहीं है, तो नीयत अच्छी है ना, नीयत अच्छी है, हम ऐसी नीयत से नहीं कर रहे, हम अच्छी नीयत से कर रहे हैं। उन्होंने भी यही कहा, उन्होंने कहा ए अबू अब्दुर्रहमान, हमारी नीयत अच्छी है, मा अरदना बिदालिका इल्लल खैर, हमने अच्छी नीयत से किया, हमारी नीयत खैर की है, नीयत खैर की है। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने जवाब दिया वकम मिन मुरीद लिल खैर लन युसीबहु, कितने खैर के चाहने वाले उसको पाते नहीं है, कितने ऐसे होते हैं नीयत होती है खैर की, मिलती नहीं है खैर, क्योंकि खैर कहाँ मिलेगी, खैर के रास्ते पर चलने से, बहुत से खैर के तालिब खैर के पाने वाले नहीं बनते हैं, बहुत से खैर का इरादा करने वाले उनके हिस्से में खैर नहीं आती है, और उसके बाद वहाँ से वो लोग एक एक करके, और उन्होंने आगे बताया कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमको एक हदीस में बतलाया कि एक कौम आएगी जो कुरान पढ़ेगी लेकिन कुरान उनके हलक से नीचे नहीं उतरेगा, यानी समझेंगे नहीं, और ये दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसे शिकार के पार तीर निकल जाता है। एक एक करके सब उठ के चले गए। ताबई कहते हैं अम्र बिन सलमा कि मैंने ये जो लोग थे जो हलके लगा कर बैठे थे, इनको बाद में देखा अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के खिलाफ खारजियों के साथ मिलकर जंग करने वालों में यही लोग थे, जिनके बारे में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि ये जहन्नम के कुत्ते हैं। इतनी सख्त बात सोचिए आप, सुनने को भी कैसा लगता है,
जहन्नम के कुत्ते इनको कहा और कहा कि दीन से ऐसे निकल जाएंगे जैसे शिकार के पार तीर निकल जाता है। तुम इनकी इनकी नमाजों को देख के अपनी नमाजों को और इनके उनकी इबादात को देख के अपनी इबादात को कम समझोगे, लेकिन दीन से ऐसे निकल जाएंगे। या अबा अब्दुर्रहमान मा अरदना बिदालिका इल्लल खैर, ए अबा अब्दुर्रहमान हमारी नीयत तो खैर ही की थी, लेकिन खैर की नीयत करना इंसान को बाद औकात अगर उसका तरीक़ा सही नहीं हो तो वो खैर की नीयत बाद औकात इंसान को खुराफात में मुब्तला कर रखे। औलिया की तज़ीम ज़रूरी है, लेकिन बाद औकात औलिया की तज़ीम अगर हदूद को पार कर जाए तो शिर्क का दरवाज़ा खुल जाता है। आमाल का शौक अच्छी चीज़ है, इबादात का शौक अच्छी चीज़ है, लेकिन ये शौक अगर सुन्नत से आज़ाद हो जाए और इसमें गुलू आ जाए बिदात का दरवाज़ा खुल जाता है। इसलिए एक मुसलमान को चाहिए कि वो अपने तमाम अक़वाल व अफ़आल में इस बात को मद्देनज़र रखे कि इस बारे में हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात क्या है। क़ुरान और सुन्नत का पाबंद हो जाए और कोई ऐसा अमल न करे जिसके लिए क़ुरान और सुन्नत से उसको दलील नहीं मिलती है। तो ये बुनियादी बात थी जो इस सिलसिले में याद रखने की, और भी असबाब इसमें हैं। इसमें आप देखें कि शैतान अपनी कोशिश कैसे करता है। शैतान का तरीक़ा बुराइयों को मुज़य्यन करने का है। लउज़य्यिनन्ना लहुम फिल अर्द वलउग़वियन्नहुम अजमईन, एला मैं शैतान ने कहा, इबलीस ने अल्लाह से वादा किया है, वादा किया है और देखने में यही आता है कि निभा रहा है। लउज़य्यिनन्ना लहुम फिल अर्द, ज़मीन में मैं उनको किनको आदम अलैहिस्सलाम की औलाद इंसानों को, उज़य्यिनन्ना लहुम मुज़य्यिन करके बताऊंगा, बुराइयों को खूबसूरत बना के पेश करूंगा, वलउग़वियन्नहुम अजमईन और सब के सब को मैं गुमराह कर दूंगा, इल्ला इबादका मिनहुमुल मुख़लसीन, सिवाय कुछ तेरे नेक चुने हुए बंदे उनको छोड़ के सब को मैं गुमराह कर दूंगा। कैसे गुमराह करूंगा? मुज़य्यिन बना के, खूबसूरत बना के, बुराई को खूबसूरत करके दिखाऊंगा। आप बताएं आदम अलैहिस्सलाम के किस्से में यही सारी इंसानियत की तारीख दिखाई देती है, क्योंकि उनको एक्सपीरियंस नहीं था। आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान थे, तजर्बा नहीं था, धोखे का तजर्बा नहीं था। फदल्लाहुमा बिगुरूर, वदल्लाहुमा बिगुरूर, अल्लाह ने कहा धोखे से गुमराह, धोखे से जो है एक गलत चीज़ जो अल्लाह ने मना की थी उसकी तरफ धकेल दिया, मिसगाइड कर दिया। जिस पेड़ के करीब जाने से मना किया गया था उसने क्या कहा, अरे पेड़ तो ऐसा पेड़ है कि अल्लाह ताला ने इसलिए तुमको मना किया है कि तुम फरिश्ते की तरह हो जाओगे या हमेशा की ज़िंदगी तुमको मिल जाएगी। अब इन फरिश्ते की तरह हो जाएगी, फरिश्ते तो अल्लाह की फरमाबरदारी इबादत करते हैं, नूर वाली मखलूक है, हाजात उनके पीछे नहीं, इससे अच्छा और क्या होगा, और इबादत इबादत करते हैं, लंबी ज़िंदगी मिलना क्या प्रॉब्लम है, अल्लाह की इबादत वाले औसाफ मिल जाएँ और अबदियत मिल जाए इससे बढ़ के क्या खैर होगी। खा लिया, लेकिन क्या हुआ उससे, बताया था क्यों, इससे क्या होगा, फरिश्तों जैसे बन जाओगे, फरिश्ते बन जाओगे और हमेशगी मिलेगी, लेकिन हुआ क्या, लिबास जिस्म का जो था वो उतर गया, लिबास जिस्म का उतर गया। शैतान का यही काम है। आप बताइए बुराई को बुराई करके पेश करेगा तो कौन उस पर चलेगा, धोखा तो तभी आदमी खाएगा, धोखा तो तभी आदमी खाएगा जब एक बुराई भलाई बना के पेश की जाए। ख़रीदारी में आदमी कितना फंस जाता है, खूबसूरत बना के चीज़ें पेश करता है बेचने वाला, लेने वाला बेचारा देखता है बाहर से ले लिया, मोबाइल को बेच रहा है, ख़रीदा घर पे आके लगा रहा, कहीं फ़ोन ही नहीं लग रहा, क्यों, अंदर से पूरा खाली। फल बेच रहा है और ओके का स्टिकर भी उसके ऊपर है, लेकिन जैसे वो स्टिकर हटा सुराख उधर ही है, सुराख भी आई नहीं, उसके नीचे छुपा बैठा था, पूरा फल देखा कहीं भी सुराख नहीं, कितना अच्छा दिखाई दे रहा, लाल रंग का सेब एकदम, जैसा खोला तो सुराख दिखाई दिया, अब क्या कर सकते, अब खरीद लिया, जाके कुछ नहीं हो सकता। धोखा खूबसूरत बना के पेश करना शैतान का काम ही है। मैं नहीं कह रहा सारे फल वाले बेचारे ऐसे होते, कोई बैठा हो तो बोलेगा हमारा नाम ले,
धोखा देने के लिए, गुमराह करने के लिए शैतान का हरबा यही है। उसने कहा है कुरान में, अल्लाह ने जिक्र किया ताकि उम्मत पढ़ती रहे, लउज़य्यिनन्ना लहुम फिल अर्ध, जमीन में उनको मैं बुराइयों को खूबसूरत बनाकर पेश करूंगा, मुज़य्यिन बना के पेश करूंगा। अब हम ये कहेंगे बुरा क्या है इसमें, हो सकता है बुरा हो अच्छा दिखाई दे रहा हो, हमारे दिल की तरफ हम ना देखें, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस वही और तालीमात की तरफ हम देखें कि उसमें सही निकलता है कि नहीं निकलता है। अगर हम ये कहने लगे हमको तो अच्छा दिखाई दे रहा है तो अच्छा ही तो दिखाई देगा, जो भी बुराई में मुब्तिला होता है दीन समझकर, उसको बुराई समझ के थोड़ी मुब्तिला होता है, उसको तो दीन ही समझ कर मुब्तिला होता है। قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا। अल्लाह ताला फरमाता है आओ क्या तुम्हें बतलाएं, कुल ए नबी आप कहिए, हल ननबिउकुम क्या हम तुमको बताएं, क्या हम तुमको बतलाएं, बिल अक्सरीन अमाला अमाल के एतबार से सबसे ज्यादा घाटे में कौन है, बेअमली नहीं अमाल के एतबार से, अमल करने के एतबार से, बिल अक्सरीन अमाला अमाल करके घाटे में कौन है और सबसे ज्यादा घाटे में कौन है अमल के एतबार से, الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا जिनकी कोशिशें दुनिया में रायगां चली गई, ضل रायगां चली गई बर्बाद हो गई, وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا और वो इसी गुमान में पड़े रहे कि हम कोई बहुत भला काम कर रहे हैं। कोशिशें बर्बाद क्यों हो गई, शिर्क और बिदात की वजह से। शुरू में मैंने बतलाया था कि अमल बर्बाद क्यों होता है, لئن اشركت ليحبطن عملك, अमल बर्बाद क्यों होता है, मन अमिल अमल लैस अलैहि अमरुना फहुवा रद्द, गैर महमूद, الذين ضل سعيهم في الحياه الدنيا وهم يحسبون انهم يحسنون صنعا, इनकी कोशिशें रायगां चली गई और वो यही समझते रहे कि ये कोई नेक काम कर रहे हैं। इंसान नेक काम समझता रहता है, बाज़ औकात वो काम बुरा होता है। अब कैसे फैसला करेंगे अच्छा क्या बुरा क्या, फैसले के लिए अल्लाह ताला ने नबियों को भेजा, वमा कान अन्नास इल्ला उम्मतन वाहिदा फख्तलफू, लोग एक ही दीन पर थे फिर इख्तिलाफ में पड़ गए, अब क्या करें। दूसरी जगह अल्लाह ताला फरमाता है कान अन्नास उम्मतन वाहिदा फबअथ अल्लाहु नबियीन मुबशिरीन व अनज़ल मअहुम किताब बिल हक लियहकुम बैन अन्नास फीमा इख्तलफू, कि अल्लाह लोग एक ही दीन पर थे फिर वो इख्तिलाफ में पड़ गए, तो अल्लाह ताला ने नबियों को भेजा और नबियों पर किताब नाजिल की हक के साथ, ताकि उनके इख्तिलाफ का फैसला वो करें उस किताब की बुनियाद पर, उस वही की बुनियाद पर जो अल्लाह की तरफ से आई। इसलिए अगर आज हम चाहते हैं कि अपने आमाल का जायज़ा लेकर देखें, कहीं हमको भी तो शैतान वही नहीं कर रहा जो नूह अलैहि सलाम की कौम के साथ किया, कहीं ऐसा तो नहीं कि हम अच्छा समझ रहे हैं और बुरा हो, मीज़ान क्या है, तराजू क्या है, मीज़ान वही है जिसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हदीस में फरमाया, तरक्तु फीकुम शैएन लन तज़िल्लु बादहुमा किताबुल्लाह व सुन्नती, इमाम अल हाकिम ने और इमाम मालिक ने मुअत्ता में इसको जिक्र किया और दूसरे मुहदिसीन ने, दो चीज़ें अपने बाद छोड़े जा रहा हूँ, इन दो चीज़ों को मजबूती से थामे रहोगे कभी गुमराह नहीं होगे। क्या है वो दो चीज़ें, अल्लाह की किताब और मेरा तरीक़ा मेरी सुन्नत, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत। अगर आदमी अहादीस का मुताला करता रहे और उलमा की रहबरी में उसको समझने की कोशिश करे, सही फहम के साथ उसको समझे, किताब व सुन्नत को सलफ़ के फहम से समझे, तो ऐसा आदमी गुमराही से बचेगा। ज़िमनन ये बात ज़रूरी मैं महसूस करता हूँ कि बता दूँ, यहाँ ये बात देखें कि वो लोग जो जिक्र कर रहे थे मस्जिद में उनको नेकी दिखाई दे रही थी, लेकिन अब्दुल्लाह इब्न मसूद रदी अल्लाह तआला अन्हु, अब्दुल्लाह इब्न मसूद रदी अल्लाह तआला बताया कि ये गुमराही है। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि एक इंसान अगर सहाबा से आज़ाद होकर, सहाबा के सलफ़ के फहम से आज़ाद होकर, बाज़ औक़ात कुरान और सुन्नत को समझने की कोशिश करके भी गुमराह हो सकता है, इसको याद रखें। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि एक आदमी ये देखे कि ये अमल अगर इस हदीस से इस आयत से मुझको लगता है कि यह अमल अच्छा है, ये देखें सहाबा ने भी तो इसको किया कि नहीं, इसलिए कि हमसे ज़्यादा कुरान के समझने वाले वो थे।
وحی کے نزول کے دوران موجود رہنے والے لوگ ان کو وحی نہیں سمجھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھنے والے, آپ کے پیچھے نمازوں میں سلام پھیرنے والے, آپ سے مصافحہ کرنے والے, آپ کے گھر میں آنے جانے والے, آپ کے ساتھ سفر حضر میں رہنے والے, آپ کو دیکھ کے مسکرانے والے, جن کو دیکھ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوتے تھے, آخری وقت میں بھی خوش تھے, پردہ ہٹا کے دیکھا اور خوش تھے ایک دم, اس کے بعد کبھی باہر نہیں نکلے گھر سے, آخری حالت میں مسلمانوں کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا اور خوش خوش دنیا سے گئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, ان سے اعتماد ہٹایا جائے یا ان کو چھوڑ کے ہم قرآن و سنت کو سمجھنے کی کوشش کریں, یہ خود گمراہی کا ایک دروازہ ہے. اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہم کو صحیح فہم کے ساتھ بھی کتاب و سنت پر عمل کرنے کی اور اس کی دوسروں کو دعوت دینے کی توفیق عطا فرمائے. یہی کچھ بنیادی باتیں تھیں جو آج کی اس گفتگو میں میں نے مناسب سمجھی. اللہ تعالی اس کو قبول فرمائے اور آپ کے آنے کو بھی قبول فرمائے. اس میں کوئی کمی کوتاہی ہوئی تو اللہ تعالی معاف فرمائے. الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ وعلی آلہ واصحابہ وبعد. سب سے پہلے تو تعویذ کی جو تعریف ہے اس تعلق سے, ہمارے یہاں پر جو تعویذ جس کو کہا جاتا ہے عربی زبان میں, اس کو تمیمہ کہا جاتا ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بارے میں فرمایا, مسند احمد کی روایت ہے, من علق تمیمۃ فقد اشرک, جس نے تمیمہ لٹکایا اس نے شرک کیا. اسی طرح سے ایک اور روایت, اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, من تعلق شیئا وکل الیہ, جو کوئی چیز لٹکائے اسی کے حوالے کر دیا جاتا ہے, اسی کے حوالے کر دیا جاتا ہے. ان احادیث سے اہل علم نے یہ بات کہی ہے کہ اس میں سارے تعویذ داخل ہیں. اس میں تفصیل ہے, بعض علماء اس طرف گئے ہیں کہ قرآنی تعویذ یا مسنون اذکار کے جو تعویذ یا تمائم ہوتے ہیں وہ جائز ہیں, یعنی بعض علماء کا کہنا ہے. لیکن صحیح بات اس میں یہی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث میں کوئی استثناء نہیں ہے, کوئی ایکسیپشن نہیں ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عام طور سے بات بتلائی کہ من تعلق شیئاً وکل الیہ. بعض لوگوں نے کہا کہ تمیمہ گھونگوں کو بولتے تھے جو لوگ لٹکاتے تھے یا فلاں فلاں چیزیں تھیں, شیئاً میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں. من تعلق شیئاً, اس میں ساری چیزیں آ جاتی ہیں. کوئی انسان اگر شفا یا استعانت یا استمداد کے طور پر کوئی چیز گلے میں لٹکاتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث سے وہ ساری چیزیں اس میں آتی ہیں. من تعلق شیئاً وکل الیہ, جو کوئی چیز لٹکائے اسی کے حوالے کر دیا جاتا ہے, یعنی یہ سختی کے ساتھ اس میں جو ہے ایک منع کا پہلو ہے, اسی کے حوالے, یعنی اللہ کی توکل سے نکل کر وہ اسی کے حوالے کر دیا جاتا ہے. تو اس سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ اس سے اس کا اختیار کرنا مناسب نہیں ہے, صحیح نہیں ہے. اور سوال جیسے پوچھا گیا تو حدیث میں خود اس بارے میں بتایا گیا کہ من تعلق شیء من علق تمیمۃ فقد اشرک, تو یہ خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے, اس کے تحت علماء نے کہا ہے کہ یہ شرک ہے. دوسرا سوال نصر اللہ خان صاحب کی طرف سے آیا ہے, جو کہ تجارت کرتے ہیں. انہوں نے سوال کیا ہے, کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اپنی نبی کو اپنے نور سے پیدا کیا ہے, وضاحت طلب ہے اس بارے میں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق نور سے ہوئی. ایک روایت ذکر کی جاتی ہے کشف الخفا وغیرہ میں, یہ روایت ذکر کی گئی ہے
اول شيء خلق الله نور نبيك يا جابر, کہ اے جابر سب سے پہلی چیز جو اللہ تعالیٰ نے پیدا کی وہ تیرے نبی کا نور ہے. اور اس کے بارے میں حوالہ ذکر کیا جاتا ہے کہ مصنف عبد الرزاق میں یہ روایت ہے, لیکن مصنف عبد الرزاق میں یہ روایت سرے سے موجود ہی نہیں ہے. اسی لیے اختلاف بہت سارے لوگوں کے جو تحقیق میں پڑے اس روایت کی, کچھ لوگوں نے کہا کہ پہلے نسخوں میں تھی بعد میں نکال دیا, کچھ نے کہا بعد میں ڈال دیا گیا, لیکن اب تک کہ کوئی نسخہ ایسا معتمد ہمارے سامنے نہیں آیا, اہل علم نے اس بارے میں ذکر نہیں کیا کہ اس میں یہ چیز مل سکے. تو اس کو کسی نے بھی صحیح نہیں کیا, تاریخ میں کسی بھی معتمد کتاب میں حدیث موجود نہیں ہے. اس اعتبار سے یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ روایت سرے سے غیر معتبر ہے. دوسری بات یہ کہ ابو داؤد کی اور دوسری کتابوں میں روایت موجود ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی چیز جس کو بنایا گیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتلایا کہ وہ پہلی چیز جس کو اللہ نے پیدا کیا وہ قلم ہے. ابو داؤد میں بھی ہے, ترمذی وغیرہ میں بھی روایت ہے. اول شيء خلق الله القلم فقال اكتب فقال ما اكتب, لمبی روایت ہے. اس میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پہلی چیز جس کو اللہ نے پیدا کیا وہ قلم تھا, اللہ تعالیٰ نے فرمایا لکھ, اس نے پوچھا کیا لکھوں, اللہ تعالیٰ نے کہا کہ تمام چیزوں کی تقدیر ابد تک لکھ. ایک روایت میں الی یوم القیامۃ, قیامت تک کے ساری چیزوں کی تقدیر لکھ دے. تو اس روایت سے اول چیز جس کو پیدا کیا گیا قلم ثابت ہوتی ہے. اور کوئی اور روایت معتبر ہمارے سامنے نہیں ہے جس سے ثابت ہو سکے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نور سے پیدا کیا گیا. اس لیے یہ کہنا صحیح نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے نور سے پیدا کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انسان تھے, اور انسان کی تخلیق مٹی سے ہوئی ہے. اس اعتبار سے بھی یہ بات صحیح نہیں ہوتی ہے. مزید یہ کہ نور کی مخلوق اور آگ کی مخلوق نے مٹی سے بنی ہوئی مخلوق کو سجدہ کیا ہے. جو فضیلت کا جو پہلو ہے وہ نور کی مخلوق ثابت ہونے میں نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرشتوں اور ابلیس کو حکم دیا تھا کہ آدم علیہ السلام کو سجدہ کریں. فرشتے نور سے بنے ہیں, مسلم کی روایت ہے, اور جنات کو آگ سے اللہ نے پیدا کیا ہے, اور آدم علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے مٹی سے پیدا کیا ہے, ان کی اولاد بھی مٹی والی ہی ہے. اس اعتبار سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آدم علیہ السلام کی اولاد ہی میں سے ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تخلیق بھی مٹی سے ہوئی ہے. تو اس اعتبار سے نور کی تخلیق کے لیے اور اول اور نور سے بننا, یہ دو باتیں ہوئیں. اول تخلیق کے اعتبار سے تو قلم کی حدیث ہے, اور نور سے تخلیق کے اعتبار سے خود مٹی کی آیت اور حدیثیں ہم دیکھتے ہیں. تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ اب تک کہ تو یہ ثابت نہیں ہوا. دوسرا سوال سنسکرت بھائی کی طرف سے ہے, بدعت حسنہ کس کو کہتے ہیں؟ جو لوگ بدعت حسنہ کو مانتے ہیں اور شرعی دلیل مانتے ہیں وہ کس کو کہتے ہیں, اس کے بارے میں ہم غور کر سکتے ہیں. بدعت حسنہ کو تسلیم کرنے والے حضرات, یہ علمی اختلاف ہے, وہ کہتے ہیں کہ ایسی بدعات جو دین کے یا سنت کے یا ثابت شدہ دین کے خلاف نہ ہو اس کو بدعت حسنہ کہتے ہیں, یا سادے الفاظ میں آپ اس کو کہیں اچھی بدعات کو بدعت حسنہ کہتے ہیں. دین میں نکالی گئی وہ چیز جو دین کی کسی چیز سے ٹکراتی نہ ہو, خلاف نہ ہو, اور اس میں اچھا پن کچھ نہ کچھ ہو, چاہے طعام کے اعتبار سے ہو یا کسی اور اعتبار سے ہو, کچھ نہ کچھ اچھائی اس میں ہو, عبادات کی زیادتی یا کچھ اس طرح سے ہو, اس کو اچھی بدعت وہ حضرات کہتے ہیں. لیکن بدعت حسنہ دین میں مقبول نہیں ہے, اس لیے کہ بدعت حسنہ اگر تسلیم کر لیں تو ایک انسان کو بڑی مشکل پیش آتی ہے یہ ثابت کرنے میں. اولاً تو اس کا کوئی ثبوت ہی نہیں, وجود ہی نہیں. شریعت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کہا کہ کل بدعت ضلالہ وکل ضلالۃ فی النار, مسلم میں یا نسائی وغیرہ میں اور مختلف کتب میں حدیث آئی ہے کہ ہر بدعت گمراہی ہے اور ہر گمراہی کا انجام جہنم کی آگ ہے, تو اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کہا ہر بدعت گمراہی ہے سوائے بدعت حسنہ کی. تو اس طرح سے ہم کو نہیں ملتا ہے. تو دین میں, عبادات میں, شریعت میں نکالا جانے والا ہر عمل
जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ना हो वो बिदात दलाला ही है, चाहे वो कितना अच्छा दिखाई दे। इसीलिए अब्दुल्लाह इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला का एक कौल आप याद रखें, उन्होंने कहा कुल्लु बिदअतिन दलाला व इन रआहा अन्नासु हसना, हर बिदात गुमराही है चाहे लोगों को वो भलाई दिखाई देती हो। हसना बिदअ एक ही रिवायत में ये लफ्ज आया है कि हर बिदात दलाला है चाहे वो हसना दिखाई देती हो। इतना वाज़ह कौल है, इसके बाद भी एक आदमी कहे नहीं बिदअत हसना होती है, बहुत जरूरत की बात है। मज़ीद ये कि जो रिवायत मैंने अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला की जिक्र की है, जो रिवायत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला की मैंने जिक्र की, आप उसको बुरा साबित करके बताएं। उसमें जो अमल था क्या था, कंकरियां लेके बैठे हैं, गिन रहे हैं और सुभानअल्लाह कह रहे हैं, अल्लाह अकबर कह रहे हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह कह रहे हैं, उसमें बुरा क्या है, कोई बुरा साबित करके बतला दे। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला ने उसको क्यों बुरा कहा? सिर्फ इसलिए बुरा कहा कि ये अमल अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में नहीं था, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तालीम नहीं दिया, वरना कोई बता दे उसमें बुराई क्या है, उसमें बुराई क्या है। फिर कोई आदमी कुछ भी करने लग जाए उसमें बुराई साबित करना बड़ा मुश्किल होता है। इसलिए वो अमल जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित ना हो इबादती उमूर में, शरीयत में, ऐसा अमल बिदअत है, और ऐसे अमल को बिदअत हसना नहीं कहा जाएगा चाहे वो इंसान को अच्छा दिखाई देता हो। मोहम्मद हुसैन शेख भाई सवाल करते हैं, क्या हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ मांगना जायज है? क्या आदम अलैहि सलाम ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ मांगी थी? इस सवाल के दो हिस्से हैं कि क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ करना जायज़ है, और दूसरा उसकी दलील से मुतालिक है जो अक्सर दलील ली जाती है कि क्या आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ की थी। जहाँ तक के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ करने का मामला है, इस ताल्लुक से कोई ऐसी रिवायत काबिल एतमाद नहीं है जिसकी बुनियाद पर यह कहा जाए कि एक आदमी दुआ करते वक्त में ये दुआ करे कि अल्लाह मेरी दुआ को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से कबूल फरमा। सहाबा का ये अमल हमको नहीं मिलता है। जो रिवायत इसकी दलील में पेश की जाती हैं वो रिवायत या तो सही नहीं है या फिर उन रिवायत से वो माना लिया जाता है जो कि उन रिवायत में नहीं है, या तो वो सही नहीं है या तो वो माना लिया जाता है जो कि रिवायत में नहीं है। जहाँ तक कि आदम अलैहिस्सलाम की रिवायत है, इसको इमाम अल हाकिम ने रिवायत किया और दूसरों ने भी, इमाम अल बैहक़ी वगैरह ने भी, तो ये रिवायत काबिल एतमाद नहीं है, इसलिए कि इसमें अब्दुर्रहमान इब्ने ज़ैद इब्ने असलम है और ख़ुद हाकिम ने अपनी बाज़ कुतुब में अलमदखल वगैरह में इस रावी के बारे में कहा कि अपने बाप से मौजू रिवायतें ज़िक्र करता था, तो ये रिवायत जो है काबिल एतबार नहीं है, ये रिवायत काबिल एतबार नहीं है। इसलिए इससे ये साबित नहीं होता है कि आदम अलैहि सलाम ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से दुआ की थी। मज़ीद बुखारी की रिवायत में उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बारिश के लिए दुआ करने के वक्त यूँ कहना कि ए अल्लाह हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में आपके वसीले से दुआ करते थे और अब हम आपके चचा के वसीले से दुआ करते हैं, ये कौल जो इमाम अल-बुखारी ने किताब अल-इस्तिस्का में ज़िक्र किया है, ये ख़ुद बताता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से आपके यानी नाम के वसीले से दुआ करना सहाबा नहीं करते थे। इतने बड़े मजमे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के वसीला और क्या हो सकता है? आपको तर्क करके आपके चचा जो मौजूद थे, वो चचा नहीं जिनकी शहादत हुई थी, वो चचा जिनकी वफात नहीं हुई, तो अब्बास रज़ी अल्लाह तआला को आगे बढ़ाया गया और उन्होंने दुआ की, तो नबी को छोड़कर सहाबी का वसीला, अफजल को छोड़कर मफदूल का वसीला कैसे लिया गया? और इतना बड़ा मजमा सहाबा का, इस्तिस्का में आप जानते हैं मर्द औरत सब जमा हो जाते मैदान के अंदर, तो किसी ने भी नहीं कहा ऐसा कैसा कर रहे आप, यह क्या कर रहे हो, किसी ने नहीं कहा, बल्कि उनकी नज़दीक की बात मारूफ थी कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला जो था वो आपकी दुआ थी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहते थे, आप दुआ करते थे, जैसा कि बुखारी मुस्लिम वगैरह की रिवायत में है, जुमा में लोग आए कहा कि या रसूल अल्लाह बारिश नहीं हो रही है, ऐसा हो रहा है, आपने दुआ की,
تو اب آپ تھے نہیں اس وقت میں موجود, نہ لوگ آپ کی قبر پر گئے. سوچیے کتنی عجیب بات ہے, بارش کے لیے صحابہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر پر نہیں گئے. کتنی دور تھی, مسجد نبوی کے پڑوس میں قبر تھی, مدینہ میں واقعہ ہو رہا ہے, قحط, بارش نہیں ہو رہی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مرتبہ کتنا اونچا ہے, بہت اونچا ہے. آپ سارے بندوں میں سب سے افضل, سارے رسولوں میں سب سے افضل. امامت کا وقت آیا معراج میں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم امام بنیں گے, ساری چیزیں سر آنکھوں پر. لیکن صحابہ نے اعمال و عبادات میں جو طریقہ اختیار کیا, میں نے درس میں بھی اپنی گفتگو میں کہا کہ صحابہ کا فہم لینا بہت ضروری ہے. حضرت عمر نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کا وسیلہ ترک کر کے آپ کے چچا جو اس وقت میں موجود تھے ان کو آگے بڑھایا. یہی وسیلے کا طریقہ ہے, یہی وسیلے کا طریقہ ہے. اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام کا وسیلہ لینا ہوتا تو حضرت عمر خود دعا کرتے اور وسیلہ لیتے, لیکن ایسا نہیں کیا گیا, نہ حضرت عباس نے آپ کے وسیلے سے دعا کی. تو یہ ابھی تک کے ثابت نہیں ہوا ہے. اس میں مزید جو افراد یعنی اس میں تذبذب میں ہوں وہ مزید تحقیق کریں. اب تک کہ ہمارے نزدیک کوئی ایسی دلیل نہیں آئی, اور علماء نے تحقیق کی پھر بھی نہیں ملی. تو ایسی کوئی دلیل اب تک کہ ہمارے سامنے نہیں ہے جس سے ثابت ہو. شیخ امتیاز ایک بھائی ہیں, وہ سوال کرتے ہیں کہ فجر کی اذان میں الصلاۃ تلو من النوم کہنا یہ بدعت حسنا ہے یہ نبی کے بعد کے زمانے کی بات ہے, اور ایسی اجتماع کی محفل سے جانا بھی بدعت حسنا ہے کیونکہ ایسی محفلیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں منعقد نہیں ہوتی. دو سوال ہیں. پہلا سوال ہے, دوسرا میں سمجھتا ہوں شکایت ہے, لیکن پوچھنے والا حق رکھتا ہے کہ پوچھے. اس لیے کہ جب ہم بدعت کو برا کہہ رہے ہیں تو جس کو وہ بدعت سمجھتا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم اس کو اچھا سمجھ رہے ہوں, تو اعتراض کرنے والے کو حق ہے کہ اعتراض کریں اگر نیت اچھی ہو. پہلی بات تو یہ کہ الصلاۃ خیر من النوم, اگر ابو داؤد کی روایت ہم دیکھیں تو خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو محذورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ الفاظ سکھائے تھے. تو اذان کے ابواب میں جو آدمی چاہتا ہے اس کی دلیل, اذان کے ابواب میں سنن ابی داود اذان کے باب میں دیکھ لے. فجر کی اذان کے اندر خود اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ الفاظ سکھائے کہ جب فجر کی اذان ہو تو ایسا کہنا, الصلاۃ خیر من النوم. تو یہ دلیل تو مل گئی, یہ بدعت حسنہ نہیں ہوئی, یہ سنت حسنہ ہوئی. دوسری چیز, ایسی محفلیں سجانا کیا یہ بھی بدعت کے ضمن میں آتا ہے یا نہیں آتا ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں مساجد میں دین کی مجلسیں ہوا کرتی تھیں, اور لوگ آتے تھے بیٹھتے تھے روزانہ دین کی بات جب بھی ہوتی. اسی لیے حضرت عمر نے باری طے کی تھی, ایک دن میں ایک دن پڑوسی. تو بلا شبہ بہترین طریقہ یہی ہے کہ مساجد میں عوام کی تربیت کے لیے ہر مسجد کا امام وہاں پر تعلیم دے. لیکن اگر کہیں دوسرے علاقے سے کوئی آتا ہے اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہم کو کوئی اور مزید بات بتلائیں گے, تو ان کو بھی خطاب کرنے کا موقع مل سکتا ہے. اگر جگہ اتنی ہے کہ مسجد میں لوگ بیٹھ کے سیکھیں تو بہت اچھی بات ہے, ایسی بڑی مسجد ہو جائے بہت اچھی بات ہے. تو مسجد کے باہر جا کر کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ لیکن اگر جگہ نہ ہو اور مشکل ہو تو پھر کسی ایسی جگہ پر جمع کیا جا سکتا ہے جہاں پر لوگوں کے بیٹھنے میں دقت نہ ہو. یہ مجبوری کا مسئلہ ہے نہ کہ تدین کا. کوئی کہنے میدان میں بیٹھ کے بات سنے نا بہت ثواب ملتا ہے, کوئی اگر ایسا کہے یہ آدمی غلط ہے, کھلے آسمان کے نیچے اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے جمع ہو جاؤ, ایسا اگر کوئی کہہ کے جمع کرتا ہے اس پروگرام کے لیے تو غلط ہے. لیکن اگر مسجد چھوٹی ہے اور وہاں پر خطاب تو کیا نماز کے لیے لوگ نہیں بیٹھ پاتے ہیں, تو پھر وہیں پہ ٹھونس دینا سب کو اندر ہی بیٹھ کے سنو یہ بات غلط ہے. میں سمجھتا ہوں انصاف کی بات یہ ہے کہ ایسی مجالس منعقد کی جا سکتی ہیں اگر جگہ مسجد ایسی ہے اتنی بڑی ہے کہ اتنے سب لوگ بیٹھ سکتے ہیں بہت اچھی بات ہے, نہیں بیٹھ سکتے ہیں تو جہاں بیٹھ سکتے ہیں وہاں بیٹھیں. اس لیے کہ دین کی گفتگو کے لیے جگہ کی قید نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا علموا ویسروا, علموا ویسروا ولا تعسروا, تعلیم دو سکھاؤ. مسند احمد کے الفاظ ہیں ادعوا الناس, لوگوں کو دعوت دو. اور آپ نے کہا یسروا ولا تعسروا, آسانی پیدا کرو مشکل پیدا مت کرو. لوگوں کی آسانی جس میں ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے
जो लोगों के लिए आसान उसको किया जाए। अब यहाँ के मुंतजमीन गौर करें और जिसको एतराज़ हो, शिकायत हो, मुंतजमीन से पूछे, ये आसान है, वो आसान है, तो हमको तो यही आसान दिखाई देता है, तो इसमें कोई एतराज़ नहीं है। एक भाई सवाल करते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर नूर नहीं थे, नहीं है तो फिर उनके साए, उनका साया क्यों नहीं था? हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर नूर नहीं थे, उनका साया क्यों नहीं था? देखिए, अवलन तो ये बात साबित नहीं है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साया नहीं था। मुसनद अहमद की एक रिवायत में ये मौजूद है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा मोहतरमा ग़ालिबन हज़रत मैमूना रज़ी अल्लाह तआला फरमाती हैं, फिर मैंने आपको देखा तो आपका साया मुझको नज़र आया। ये मुसनद अहमद की रिवायत है। लेकिन फिर भी बतौर जदल अगर कोई कहता हो तो हम ये कहें कि साया न गिरना नूर होने की दलील नहीं है। इंसान की औलाद होना मिट्टी से होने की दलील है, यानी कोई आदमी वहाँ से भी आ सकता है कि इंसान की औलाद है, इंसान को मिट्टी से पैदा किया, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मिट्टी से पैदा किया। और कुरान सुन्नत में कहीं भी ये नहीं है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने नूर से अल्लाह ताला ने पैदा किया। तो जब तक कि ये बात साबित ना हो, साया न होने की वजह से कोई आदमी ये नहीं कह सकता है कि नूर से पैदा हो। बहुत सारी चीज़ें हमको दिखाई देती हैं, चाँद का साया आपको ज़मीन पर पड़ता है, नहीं पड़ता है, बल्ब का साया पड़ता है, नूर से बना है, उसके अंदर नूर है, तो ज़रूरी नहीं है। ये इस्तिदलाल का तरीक़ा जो है ये सुन्नत के मुताबिक नहीं है। हम वो कौम हैं कि हमारे लिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात हमारे ख़यालात से ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि हमारे ख़यालात में शैतान के वसवसे दाखिल हो सकते हैं, शैतान हमको गलत बात जहन में डाल सकता है। बेहतर यह है कि हम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अक़वाल, आपकी तालीमात की तरफ रुजू करें और देखें सहाबा का अकीदा क्या था, न ये कि हम अपनी तरफ से कोई अकीदा निकालें। एक भाई ये सवाल करते हैं कि अगर कोई शख्स कब्रों पर सज्दे की नियत से सर नहीं झुकाते हैं बल्कि हम बुजुर्गों के एहतराम में सर झुकाते हैं, अगर दिल में सज्दे की नियत नहीं है तो फिर वो शिर्क कैसे हुआ? इस सिलसिले में रोशनी डालिए। मैं समझता हूँ इसका मुजमल जवाब बल्कि मुफस्सल दर्स ही में मैं दे चुका हूँ, लेकिन चूँकि सवाल है इसलिए ज़रूरी है कि जवाब उसका दूँ। अगर कोई आदमी सवाल करे कि अगर हम कब्र पर सजदा करते हैं, सजदा करते हैं और सजदे की नीयत नहीं है, सर झुका कर क्या रहे हैं वहाँ पर? अगर आदमी कब्र पर सजदा करे और सजदे की नीयत ना हो तो फिर किया क्या उसने? दूसरी बात ये कि किसी इंसान का अमल और नीयत उसमें इख्तिलाफ़ हो तो ज़ाहिरी अमल नबी के ताबे होना ज़रूरी है, अगरचा उसकी नियत हम नहीं जानते हैं, कोई देखने वाला नियत नहीं जानता है, इसलिए ज़ाहिर पर हुक्म लगाया जाएगा। रहा यह मसला कि एक इंसान तज़ीम की गर्ज से किसी सालेह को हयात में या उसकी कब्र पर सजदा करे तो शरान इसका क्या हुक्म है, ये सवाल है। कोई आदमी तज़ीम की नियत से किसी सालेह अल्लाह वाले की कब्र पर या ज़िंदगी ही में उसको सजदा करे, नियत सजदे की इबादत की ना हो, तो क्या फिर भी शिर्क होता क्या, ऐसा लोग पूछ सकते हैं, इसका क्या हुक्म है? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौल में इसका हुक्म हम मालूम करते हैं। सबसे बड़े अल्लाह वाले, अल्लाह वालों के सरदार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह तआला अन्हु यमन गए, जो भी जिम्मेदारी थी पूरी की, यमन से वापस मदीना आए। आने के बाद पहला काम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सज्दा किया। आपने कहा या मुआज़, क्या कर रहा है ये, क्या? तो अल्लाह के रसूल, मैंने देखा वहाँ पर लोग अपने बड़ों को ऐसे ही करते, सज्दा करते, मैंने चाहा मैं भी आपको सज्दा करूँ, जब वो उनके बड़े हैं उनको सज्दा, हमारे बड़े आप हैं, हम आपको सज्दा करेंगे। कहा कि ला तफ़अलू, ये जुमला याद रखिए, ला तफ़अलू, ऐसा मत करना। और आपने फरमाया कि अगर मैं किसी इंसान को हुक्म देता, किसी बशर को हुक्म देता कि वो किसी बशर को सज्दा करे तो औरत को हुक्म देता कि अपने शोहर को सज्दा करे। और दूसरी रिवायत में आपने कहा, अब मुस्नद अहमद वगैरह के अल्फाज हैं कि ला यस्लुहु लिबशरिन अन यस्जुदा लिबशर, किसी बशर के लिए ये हरगिज़ जायज़ नहीं, सही नहीं, मुनासिब नहीं, ठीक नहीं कि वो किसी बशर को सज्दा करे। मना कर दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने।
तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बढ़ के अगर कोई कौन है कोई कोई नहीं, आपने ख़ुद मना कर दिया है। और कोई एक सहाबी आप बता दें कि जिसने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर जाकर सजदा किया हो और पलट के पब्लिक से कहा हो कि इबादत की नीयत से मैंने नहीं किया, ताज़ीम से किया। किसी सहाबी ने ऐसा नहीं किया। सहाबा हमसे ज़्यादा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम करते थे। देखिए सजदे का वाक़या वहाँ हुआ है, लेकिन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी में इसको मना कर दिया है। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मना किया। सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अगर मैं हुक्म देता तो औरत को हुक्म देता कि अपने शौहर को सजदा करे, मिन इज़्ज़ति हक़्क़िही अलैहा, उसका जो बीवी पर हक होता है उस हक की वजह से, तो ये सवाल ही पैदा होता है कि सजदा ताज़ीम वाला होता है या इबादत वाला। इबादत वाला हो तो शिर्क हो जाएगा। शोहर की इबादत करो ऐसा कहते नहीं, शोहर की ताज़ीम करो तो शोहर की ताज़ीम का हुक्म देता तो सजदा करने के लिए कहता, लेकिन ये सजदा किसी के लिए मुनासिब नहीं। तो इबादत वाला सजदा तो है ही नहीं, ताज़ीम वाला सजदा भी नहीं है। उससे मना किया हज़रत मुआज़ इब्ने जबल को। हज़रत मुआज़ ने इबादत के तौर पर सजदा नहीं किया था, ताज़ीम के तौर पर किया था। जब ताज़ीम का मना हो गया तो इबादत का तो मना है ही, तो किसी की ताज़ीम अगर हो सकती हो तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हो सकती थी, लेकिन आपने अपनी ताज़ीम से इस तरह से मना कर दिया तो बाकी सबका मना अपने आप हो गया। सबसे अफजल के लिए मना तो आपसे कमतर के लिए ज़्यादा मना। करीम भाई शानदार दोस्त से सवाल करते हैं, क्या फरमाते हैं उलमाए किराम इस मसला के बारे में कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इल्मे गैब था या नहीं, सही सही जवाब दें। जिसमें दो बार सही आए कितना सही होना चाहिए, दो बार की शर्त हो उसमें सही सही। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में ये मसला, हमारे बहुत सारे भाई ये मानते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आलिमुल गैब थे, लेकिन इसमें बजाय तासुब के दुश्मनी की ये बात याद रखिए, इल्मी इख्तिलाफ़, तहकीक का इख्तिलाफ़, दिलों में दुश्मनी और नफ़रत का बीज बनना नहीं चाहिए। हर आदमी इसकी कोशिश करे कि वो देखे, तहकीक करे, किताब और सुन्नत की रोशनी में जो बात सही उसको तस्लीम करे। अगर साबित हो जाए कि इल्म गैब था तो हम क्यों नहीं मानेंगे, लेकिन अगर साबित नहीं होता है और उसके बिलाक्स बातें साबित होती हैं तो ये बात लाजिम हो जाएगी कि हम उस बात को तस्लीम करें जो हक़ हमारे सामने आता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने गैब की खबरें दी, यही वजह है कि आज हमको मालूम है कि जन्नत में क्या क्या है, दज्जाल आएगा तो क्या होगा, और पिछली कौमों में बनी इसराइल ने क्या क्या किया। तो पिछली कौमों के वाक़यात और मौजूदा गैबियात और मुस्तकबल की ख़बरें, क़यामत में ऐसा होगा ऐसा होगा, ये सारी गैब की चीज़ें हैं, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बतलाने से हमको मालूम हुई हैं। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने बतलाया, अल्लाह ने ख़बर दी और आपने हमको ख़बर दी, तो इस एतबार से अल्लाह ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब की बाज़ बातें बतलाई और आपने उम्मत को बतलाई, ये हम मानते हैं। लेकिन कोई ये कहे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ऐसी सलाहियत दी गई थी कि आप तमाम गैबी बातों को ख़ुद से जान लेते थे और आपको सब कुछ मालूम था, कोई चीज़ आपसे ढकी छुपी नहीं थी, कोई बात ऐसी नहीं थी आपके ज़माने में या बाद की या पिछली कि आप पर छुपी हुई हो, ऐसा नहीं था। अगर कोई आदमी मानता है तो ये बात गलत है। गलत क्यों है? इसलिए कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसें इसके ख़िलाफ़ हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुतादिद मकामात पर फरमाया कि मैं नहीं जानता। आपने फरमाया ला अदरी अतुबा नबीयुन अमला, मुस्लिम की हदीस है। एक और दूसरी भी रिवायत है, मेरे सामने रखी हुई है। आपने फरमाया कि मैं नहीं जानता तुबा नबी थे या नहीं थे। तो ला अदरी का जुमला अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेमाल करना ये बतलाता है। इसलिए मैंने पढ़ी है एक किताब जो लिखी गई हमारे बाद हजरात ने, जाल हक वगैरह, उसमें उन्होंने कहा है कि सराहतन होना चाहिए, नहीं मालूम, मैं क्या जानूँ, इस तरह के जो जुमले हैं या अल्लाह जानता है, इस तरह की बात ना हो।
तो सराहतन है मैं नहीं जानता, ला अदरी मैं नहीं जानता। और भी आपने बाज़ बातें उसमें ज़िक्र की और उसमें कहा कि ला अदरी मैं नहीं जानता। एक और रिवायत जिसको इमाम अबू दाऊद ने रिवायत किया है अपनी सुनन में, जो वजाहत इसमें मज़ीद हमारे लिए हो जाती है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज़ पढ़ रहे थे मस्जिद में, और मस्जिद में कंकरियाँ थी और आप जूतियाँ पहने हुए नमाज़ पढ़ रहे थे इमामत की हालत में। आपने नमाज ही की हालत में जूतियाँ निकाल दी। सहाबा पीछे नमाज पढ़ते थे और सहाबा जानते थे इत्तिबा किसको कहते हैं। सहाबा ने नमाज ही की हालत में अपनी जूतियाँ उतार दी। नमाज के बाद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि तुमने क्यों उतारी अपनी जूतियाँ। साहब ने कहा आपने उतारी तो हमने भी उतार दी, आपने नमाज में अपनी जूतियाँ उतारी हमने भी उतारी। सुन्नत के लिए सबब ज़रूरी नहीं, हिकमत जानना ज़रूरी नहीं, ये बात याद रखिए, उसूल है। किसी चीज़ पर अमल कर, बाद लोग आज बोलते ना इसमें साइंस का क्या फ़ायदा है। अच्छा, ज़रूरी नहीं हमको मालूम, बचपन से खाना खाते हैं अंदर क्या होता है जाके मालूम नहीं, हज़म कैसे होता है, लेकिन फ़ायदा होता है इतना मालूम है, फ़ायदा होता उतना मालूम है बस। अंदर पेट में कौन सी आँत में किधर जाता है ज़रूरी नहीं भाई आपको। सुन्नत पर अमल करने से फ़ायदा होता है, अल्लाह राज़ी होता है, नजात होती है, कितना मालूम है हमको। इसमें क्या इल्लत है, क्या हिकमत है, क्या फ़ायदा है, नहीं भी मालूम हो है फ़ायदा, नहीं भी मालूम हो तो अमल करना काफ़ी है फ़ायदा हासिल करने के लिए। जैसे दवाई के फ़ायदे के लिए उसका हुक्म और उसका जो है हिकमत जानना ज़रूरी नहीं है, दवाई खा लिए डॉक्टर साहब ने बोल दिया खा लिए फ़ायदा हो जाता है, नहीं मालूम क्या हुआ। साहबा ने फौरन निकाल दी जूतियाँ। आपने कहा जिब्रील मेरे पास आए थे और मुझसे कहा कि आपकी जूतियों के नीचे गंदगी है, आपकी जूत सही रिवायत है, अबू दाऊद की रिवायत है, कुतुब सित्ता में से अबू दाऊद है, बुखारी मुस्लिम अबू दाऊद तिर्मिज़ी नसाई इब्ने माजा, अबू दाऊद की रिवायत है। जिब्रील आए और मुझको बतलाया कि आपकी जूतियों के नीचे गंदगी है, नजासत है, अदन गंदगी है। मैंने जूतियाँ नमाज में ही निकाल दी, और तुम में से जब कोई मस्जिद आए तो अपनी जूतियों के नीचे देख लिया करे, अगर उसमें गंदगी हो तो रगड़ के उसको साफ कर दे और फिर मस्जिद में आए। बताइए क्या अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो अल्लाह के घर की आज़मत में सबसे ज़्यादा हक अदा करने वाले, क्या जानबूझ के सब मालूम रह के भी गंदगी मस्जिद में लेके जाएंगे? आप लेके जाएंगे फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कैसे जाएंगे? देखिए हम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये बेअदबी मस्जिद की हम समझ ही नहीं सकते हैं, तस्लीम ही नहीं करते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जानबूझ के वो गंदगी आप मस्जिद में ले गए। अगर जानते हुए नहीं ले जाए तो फिर कैसा लेके गए? अच्छा जिब्रील क्यों आ रहे जब मालूम है, जब मालूम है जिब्रील क्यों आ रहे? जिब्रील आके बताने के बाद निकाले या उससे पहले आके बताए कि आपकी जूतियों के नीचे? अब बता रहे हैं साहबा को मैंने क्यों निकाला, तो मालूम हुआ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाज़ बातें मालूम थी, बाज़ बातें नहीं भी मालूम थी। और इस रिवायत से तो ये मालूम हुआ कि आपके जूतियों के नीचे नजासत थी, आपको नहीं मालूम था, रहमान ने जिब्रील को भेजा बताने के लिए, आसमान से जिब्रील आ रहे हैं, तब जाके मालूम पड़ा कि जूतियों के नीचे नजासत है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म के एतबार से सबसे ज़्यादा होना इसमें कोई शक नहीं है। अल्लाह ताला ने शरीयत का इल्म और अपनी मारिफत का इल्म अल्लाह ताला ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कमाल दर्जे में दिया, लेकिन ये कहना कि हर बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे, इस हदीस से उसकी नफ़ी होती है, इस हदीस से उसकी नफ़ी होती है। ये क़यामत से पहले है और इसमें बिल्कुल साफ अंदाज में बात सामने आती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं मालूम था कि आपकी जूतियों के नीचे नजासत है। ऐसे कई वाक़यात ज़िक्र किए जा सकते हैं, ये मैं मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ वक्त की किल्लत की वजह से। एक रफ़ानी भाई जी है काकी नाका साहब में है, वो अपनी फैमिली का इंतजार कर रहे हैं, इसके लिए बड़ा कम थोड़ा अशफाक भाई कॉल सेंटर में वो काम करते हैं, वो लिखते हैं कि क्या इब्ने तैमिया मुश्किल कुशा है? ऐसा अहले हदीस वालों की मोतबर किताब सीरत इब्ने तैमिया पेज 72 पर लिखा है, इसका खुला जवाब दें। अगर इब्ने तैमिया हो या अबू तैमिया हो, कोई भी बड़ा से बड़ा आलिम हो, उसके बारे में जब बताइए नबी के बारे में ये अकीदा रखना मुनासिब नहीं है, सहाबा का अकीदा नहीं था ये, तो फिर इब्ने तैमिया या कोई और
ابن قیم ہو یا کوئی اور ہو, امام البخاری ہوں یا امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ ہوں یا امام شافعی ہوں یا کوئی بھی ہو, یہ جتنے ہمارے اسلاف ہیں انہوں نے ہم کو توحید سکھائی ہے, ان کے بارے میں کوئی آدمی عقیدہ رکھنے لگے کہ یہ مشکل کشا ہیں تو یہ بات بالکل غلط بات ہے. جو بھی آدمی ایسا کہتا ہے یا جس نے بھی ایسا کہا ہے وہ توبہ کرے اللہ سے. دوسری بات یہ کہ آپ دیکھیں مثال کے طور پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, بخاری کی روایت سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک عورت آئی اور اس کو مرغی کی بیماری تھی اور آ کے کہا کہ اللہ کے رسول مجھ کو مرغی کی بیماری ہے اور اس کی وجہ سے میں بے ہوش ہو جاتی ہوں, تو آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ وہ مجھ کو شفا دے. آپ شفا دیجئے نہیں, بلکہ آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے شفا دے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر تو چاہے تو میں تیرے لیے دعا کرتا ہوں اور اگر تو چاہے تو صبر کر, اس کے بدلے تیرے لیے جنت ہے. اس عورت نے کہا کہ میں صبر کروں گی لیکن اللہ سے اتنی دعا کیجئے کہ جب دورہ مجھ کو پڑتا ہے تو بے پردگی میری نہ ہو. دیکھیے کیسے لوگ تھے, وہ عورتیں کیسی تھیں اس زمانے کی. یہاں تو آدمی کیا کہے گا, دعا کر تو میرے لیے ابھی, بعد میں بہت نماز پڑھوں گا جنت مل جائے گی مجھ کو, یہ ٹینشن نکلنا چاہیے کہ نبی کی دعا ہے اور جنت کا وعدہ ہو رہا ہے, ہم اپنے عمل سے کر پائیں نہیں کر پائیں معلوم نہیں, مل رہا ہے آخرت مل رہی ہے, جنت یقینی ہو رہی ہے, دنیا کا نقصان صحیح کب آج ہیں کل گئے, صبر کر لیں گے کیا مسئلہ ہے. صحابہ آخرت کے مقابلے میں دنیا کو ترجیح نہیں دیتے تھے, دنیا کے مقابلے میں آخرت کو ترجیح دیتے تھے. کہا کہ میں صبر کروں گی لیکن اتنی دعا کیجئے کہ جو میری بے پردگی ہو جایا کرتی ہے, ایسے وقت میں ہوش نہیں رہتا ہے, گر جاتی ہوں چکر آگے دورہ پڑ جاتا ہے, تو وہ نہ ہو, شریعت کا احساس اس حالت میں بھی ہے. آپ نے دعا کی, ایک لمبے زمانے کے بعد ابن عباس رضی اللہ عنہ نے اس عورت کو دیکھا طواف کر رہی ہے, تو اپنے ساتھی سے کہا دے گا تجھ کو جنتی عورت بتاؤں, کہا بتائیے, کہا دے وہ عورت جنتی عورت ہے وہ جو طواف کر رہی ہے. تو اس سے ایک بات یہ معلوم ہوئی, عجیب بات یہ ہے, وہ عورت آ کے نہیں کہ یا رسول اللہ مجھے شفا دیجئے, آپ نے یہ نہیں کہا, وہ کیا کہہ رہی ہے, آپ اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ مجھ کو شفا دے, آپ نے نہیں کہا ایسا کیسا, تو یہ کہہ کہ آپ شفا دیجئے کیونکہ مشکل کشا تو میں ہوں, کیا ایسا کہا نہیں, آپ نے کہا اگر تو کہے تو چاہے تو میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ تجھ کو شفا دے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی دین پر تھے جس پر ابراہیم علیہ السلام تھے. وَإِذَا مَرِضْتُ فَهُوَ يَشْفِينِ, ابراہیم علیہ السلام نے دعا اپنی قوم کو دعوت میں کیا کہا, جب میں بیمار ہو جاتا ہوں تو اللہ مجھ کو شفا دیتا ہے. ابراہیم علیہ السلام کو شفا دینے والا اللہ ہے, امت کے اور بڑے بڑے نبی زکریہ علیہ السلام کو اولاد دینے والا اللہ ہے, ابراہیم علیہ السلام کو اولاد دینے والا اللہ ہے, اور یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ سے نجات دینے والا اللہ ہے. بتائیے ان کی مشکلوں کو حل کرنے والا اللہ ہے, پھر ہم کسی بعد کے دور کے ساتویں صدی یا آٹھویں صدی کے کسی کے عالم اور کسی یعنی اہل علم میں سے کسی کے بارے میں عقیدہ رکھیں مشکل کچھ آئے, بالکل بہت ہی بری بات ہوگی, یہ غلط بات ہے, یہ ہم اس کو نہیں مانتے. نور محمد بھائی جو بھی طالبی میں وہ سوال کرتے ہیں, سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نور ہیں یا نہیں, اگر نہیں تو امام اسقلانی کے تعلق سے آپ کا کیا عقیدہ ہے وضاحت فرمائیے, وہ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو نور مانتے ہیں اور تجاکو من اللہ نور و کتاب مبین کی تفسیر میں حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما نور سے مراد آپ کی ذات بتاتے ہیں, تفسیر ابن عباس عربی صفحہ, اس کے تعلق سے آپ کا عقیدہ کیا ہے. دیکھیے جہاں تک کہ یہ آیت ہے, اب اس میں ایک بات ہے اس میں دو لوگوں سے استدلال ہے, قد جاءکم من اللہ نور و کتاب مبین, اللہ کی طرف سے تمہارے پاس نور اور کتاب مبین آ گئی. اس کی تفسیر میں اگر آپ دیکھیں زاد المسیر یا تفسیر ابن کثیر یا دوسری جتنی بھی تفسیریں ہیں, ابن حجر کا قول مجھ کو نہیں معلوم لیکن قتادہ کی طرف اس بات کی نسبت متعدد تفاسیر میں ہے کہ قتادہ جو تابعی ہیں ان کا کہنا ہے کہ یہاں نور سے مراد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. لیکن یہاں پر یہ بات سمجھنے کی ہے, جنہوں نے
इस आयत में नूर से मुराद तीन कौल हैं, पहले तो ये समझ लें मुफस्सिरीन के अक़वाल जो इसमें हैं नूर से मुतालिक इस आयत में। एक कौल है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे मुराद है, क़तादा की तरफ इसकी नस्बत है और दूसरों ने भी इसको ज़िक्र किया है। दूसरा कौल है इससे मुराद इस्लाम है। तीसरा कौल है इससे मुराद कुरान है। इस माना पर मुफस्सिरीन का कभी इत्तेफ़ाक़ नहीं हुआ कि इससे मुराद मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। इब्न अब्बास की तफसीर के बारे में आप अगर तहकीक करें तो उलमा के अक़वाल इसमें आपको मिलेंगे कि इब्न अब्बास से मुतअद्दिद तलामीज़ उनकी तफसीर ज़िक्र करते हैं, लेकिन इब्न अब्बास की तफसीर जो है ये बाज़ सनदों से मकबूल है, बाज़ सनदों से नहीं। अगर इब्न अब्बास की वो सनद हमको मिल जाए जिसमें उनका कौल ये ज़िक्र किया गया है तब उस पर गौर किया जा सकता है। तनवीरुल मिक़बास में सनद नहीं है, मेरे इल्म में तो नहीं है। तनवीरुल मिक़बास तफसीर इब्न अब्बास जो है आम तौर से जो मिलती है, तो इस बार इसमें कितने अक़वाल उनके बाद सनद मौजूद है और कितने बेसनद हैं ये देखना ज़रूरी है। क़त नज़र इससे अगर ये हम इस कौल को इख्तियार कर भी लें कि इससे मुराद क़द जाअकुम मिन अल्लाह नूरुन व किताबुम मुबीन, कि अल्लाह की तरफ से तुम्हारे पास नूर और किताब मुबीन आ गई, तो इसमें नूर से मुराद जिन्होंने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को लिया है उन्होंने किस एतबार से नूर लिया है ये गौर करें। मजाल हक वगैरह मैं पढ़ रहा था तो उसमें मुतादिद मकामात पर अल्लामा आलूसी का जिक्र आता है। आप बैदावी, आलूसी और जितनी भी तफासिर हैं उनमें गौर करें, जिन्होंने नूर मुराद लिया है उन्होंने भी यहाँ ये कहा है कि नूर इस एतबार से कि उससे पहले का हिस्सा इसकी वजाहत कर रहा है। कद जाअकुम रसूलुना युबय्यिनु लकुम कसीरुम मिम्मा तुख्फूना मिनल किताब, कि तुम्हारे पास हमारा रसूल आ गया जो बहुत सी वो बातें वाजे करता है जिसको किताब में तुम छुपा दिया करते थे। यहूदियों से खिताब है इसमें, यहूदियों ने बहुत सारी बातें अल्लाह की तरफ से आने वाली हक बातें छुपा दी थी, अंधेरे में डाल दी थी। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत आपकी बेसत के बाद वो चीज़ें उजाले में आ गई, आप इस एतबार से गोया के नूर थे। यही बात सब ने कही है, मेरे में एक भी कोई आलिम ऐसा नहीं है, एक भी कोई मुफस्सिर नहीं है जिसने ये कहा हो कि तख्लीक के एतबार से आप नूर थे। आप तबलीग के एतबार से, तबीन के एतबार से, दीन की दावत के एतबार से, हकायक के वाजे करने के एतबार से कोई आदमी आपको कहता है कि आप नूर की तरह थे, उसमें कोई बुराई नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आप नबी बने, जब आपने दावत दी तो बहुत सारी बातें जो छुपी हुई थी आपने उसको सामने कर दिया, बहुत सारी बातें जो अंधेरे में पड़ी हुई थी लियुखरिजहुम मिनज़्ज़ुलुमाती इलन नूर, ताकि अंधेरों से नूर की तरफ ले आए, अल्लाह ने कुरान को इसलिए नाजिल किया है। तो मोहम्मद यहाँ इसीलिए यानी बाद ने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुराद लिया है, इससे बाद ने कुरान लिया है। यहाँ पर जिन लोगों ने ये माना कि यहाँ नूर से मुराद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, उन्होंने ये नहीं कहा कि इससे मुराद ये है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने नूर से पैदा किया। उन्होंने कहा आप नूर की तरह हैं कि जब नूर अंधेरे में आता है तो छुपी हुई चीज़ें खुल के सामने आ जाती हैं, अच्छा बुरा सामने आ जाता है, सांप रस्सी का फ़र्क समझ में आता है। तो नूर की ये बात होती है कि वो अंधेरे में चीज़ों की हकीकत को वाज़े कर देता है। यही हैसियत अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की है, ये तो कुरान में अल्लाह ने कहा, अल्लाह ताला ने अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सिराज कहा है, तो इससे किसको इनकार है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने कुरान करीम में सिराज कहा है, आपको नूर कहा है, इससे कोई इनकार नहीं। लेकिन आपके बारे में जो नूर का अकीदा रखता है वो आपकी इस दावती हैसियत के तौर पर नहीं रखता है, वो आपके वजूद और आपकी तख्लीक के एतबार से रखता है कि आपको नूर से बनाया गया, नूर से पैदा किया गया। हम उसको नहीं मानते इसलिए कि उसकी कोई दलील नहीं है। अलबत्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शख्सियत, आपका वजूद, आपकी ज़ात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर की तरह थे कि जैसे नूर अंधेरे में उजाला पैदा कर देता है, चीज़ों के हकायक वाज़े कर देता है, आपके अक़वाल व आमाल से चीज़ों की हकीकत वाज़े हो जाया करती थी जैसे नूर से होती, तो ये तो हम भी मानते हैं। और जिन्होंने इसको माना है नूर से मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात लिया है, उन्होंने भी यही माना लिया है। आप उसमें तहकीक करके देख सकते हैं।
मोहम्मद सिद्दीक साहब जो टेलर हैं वो कहते हैं अस्सलाम वालेकुम, हजरत आपने इब्ने जरीर का हवाला दिया हमारे कमज़ोर मुतालिक इंसाफ से, इब्ने जरीर तबरीज़ शिया फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखते थे, तो उनकी रिवायत कहाँ तक एतबार? जहाँ तक कि इब्ने जरीर दो हैं, एक तबरी हैं और एक दूसरे हैं। इब्ने जरीर अगर शिया थे तो फिर तफसीर इब्ने कसीर को भी शी मानना पड़ेगा, इसलिए कि इमाम इब्ने कसीर ने तफसीर इब्ने कसीर है क्या? तफसीर इब्ने कसीर इब्ने जरीर अत-तबरी की तफसीर का खुलासा है। उलमा से पूछें कि तफसीर इब्ने कसीर क्या है। तफसीर इब्ने कसीर जो कि तमाम जो है मुख्तलफ़ी जिनमें आपस में इख्तलाफ है, तमाम फ़िरक़े तफसीर इब्ने कसीर को मानते हैं। तफसीर इब्ने कसीर की बुनियाद तफसीर तबरी पर है, तो उलमा से मज़ीद तहकीक करें। इसमें तफसीर इब्ने जरीर जो है इसको आम तौर से उलमा ने इख्तियार किया है और मुतअद्दिद किताबों में इसका हवाला दिया है, ये कहना बहुत जुल्म होगा कि वो शिया थी। इसलिए इसमें आप मेरा तफसीर इब्ने जरीर का हवाला तर्क कर दें, मैंने तफसीर इब्ने कसीर का भी दिया हूँ, वो छोड़ दें, ये ले लें। तफसीर इब्ने कसीर पे तो कोई झगड़ा नहीं है, उसको ले लें, तफसीर इब्ने जरीर को छोड़ दें। तो मैंने दो हवाले दिए। अगर मेरे हवाले को रद्द इस वजह से किया जाए कि इब्ने जरीर का हवाला दिया जा रहा है, ठीक है छोड़ दीजिए, तफसीर इब्ने कसीर का भी तो मैंने हवाला दिया है, तो मेरी बात अपनी जगह कायम है। मोहम्मद इब्ने कैस ताबई की रिवायत में मैंने हवाला पेश किया था तफसीर इब्ने कसीर और इब्ने जरीर का। इब्ने जरीर का आप छोड़ दें, इब्ने कसीर का ले लें। काजी वसीम अहमद साहब जो ताइबी में सवाल करते हैं, जो लोग मोहम्मद सल्लम को नबूवत मिलने से पहले गुजरे हैं और हक हासिल नहीं कर सके, उन लोगों के साथ क़यामत के रोज़ क्या अमल किया जाएगा और किस शरीयत के तहत? जो लोग, यानी सवाल अगर मैं सही समझ रहा हूँ तो ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनने से पहले जो दुनिया से चले गए, मर गए, मौत हो गई, फौत हो गए, तो इनका क्या होगा? इस सिलसिले में क़ुरान करीम की आयत जो सूरह बनी इसराइल में है, अल्लाह ताला फरमाता है वमा कुन्ना मुअज़्ज़िबीना हत्ता नबअथ रसूला, हम अज़ाब नहीं देते जब तक के रसूल न भेजें, हम अज़ाब नहीं देते जब तक के रसूल न भेजें। इस आयत के तहत इब्ने कसीर ने इस आयत के तहत मुस्नद अहमद के, अबू दाऊद अत-तियालसी के और इसी तरह से अगर याददा सही तो तबरानी के हवाले से एक रिवायत नकल की है कि क़यामत के दिन चार लोग होंगे जो अल्लाह के यहाँ शिकायत करेंगे, उज़्र पेश करेंगे। उनमें से एक आदमी वो होगा जो बहरा होगा, गूंगा, जिसको सुनने नहीं आता था, इसलिए कि अक्सर औकात गूंगे का सबब बहरा होना होता है। दूसरा वो होगा जो बहुत बूढ़ा था, एकदम बुढ़ापे को पहुंच गया कि जिस बुढ़ापे में आदमी को चीज़ों की तमीज़ ख़त्म हो जाने के करीब हो जाती है। तीसरा वो आदमी जो पागल था, मजनून, और चौथा वो आदमी जो फतराह में मरा है, अल्लज़ी माता फिल फतराह। ये चार अल्लाह ताला से कहेंगे अल्लाह हमारे पास, मसलन उसमें जो बहरा था, गूंगा था, वो कहेगा कि अल्लाह हक बात कहने वाला, दावत देने वाला नबी तेरा आया था लेकिन मैंने तो सुना ही नहीं, मैंने सुना ही नहीं। बूढ़ा कहेगा आया था लेकिन मुझको समझा नहीं। पागल कहेगा अल्लाह मैं तो लोगों को मैंगनियाँ मारा करता था, कंकरियाँ मारा करता था, मुझको क्या मालूम, मुझको तो समझा ही नहीं। और जो फतराह में मरा है, ऐसा आदमी ऐसे दौर में मरा जब कोई नबी मौजूद नहीं था, कोई नबी नहीं था, उसको फतराह कहते हैं, तो वो कहेगा कि अल्लाह मेरे पास तो कोई आया ही नहीं, सुना नहीं, समझा नहीं, आया नहीं। अल्लाह ताला उनसे वादा लेगा, तुम मानोगे? वो कहेंगे बिल्कुल मानेंगे, जो हुक्म दूंगा मानोगे? अल्लाह उनसे मवाथीक लेगा, लयुतीउन्नहु, वो ज़रूर इताअत करेंगे, मानेंगे, अल्लाह वादा लेगा, कहेगा कूदो आग में। उनके पास फरिश्ता भेजा जाएगा, उनके पास रसूल भेजा जाएगा और उनसे कहा जाएगा कि आग में कूदो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो आग में कूदेंगे वो महफूज रहेंगे, जन्नत में जाएंगे, और जो नहीं कूदेंगे वो पकड़कर घसीट कर मुंह के बल जहन्नम में डाल दिए जाएंगे।
जिनको हक नहीं पहुंचा और जो ऐसे दौर में मरे हैं कि जब कोई नबी नहीं था, उनका हाल और माल दोनों अल्लाह जानता है, वो किस हाल में मरे ये भी अल्लाह जानता है और उनका अंजाम क्या होगा ये भी अल्लाह जानता है। इसीलिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब मुशरिकीन के बच्चों के बारे में पूछा गया तो आपने फरमाया अल्लाह आलमु बिमा कानू आमिलीन, अल्लाह ज़्यादा बेहतर जानता है वो क्या करते। तो इसे अल्लाह बेहतर जानता है कौन क्या करेगा, तो अल्लाह ताला के पास इल्म है कि सब के माजी का, हाल का और मुस्तकबल का। तो इस हदीस से बात मालूम होती है कि जो लोग फतरह में मरे हैं और उनके पास कोई नबी नहीं आया, पैगाम इस्लाम का नहीं पहुंचा, हम ये नहीं कहेंगे कि उनको जहन्नम में डाला जाएगा सिर्फ इस वजह से कि वो मुसलमान घर में पैदा नहीं हुए, बल्कि इस हदीस की रोशनी में बात सामने आती है कि उनको आज़माया जाएगा हश्र में और अल्लाह ताला उनके बारे में जैसा उनका अमल होगा फैसला करेगा। एक भाई ने सवाल किया है सारी हदीसें ज़ईफ़ हैं तो फिर हम कौन सी हदीस पर अमल करें, ज़ईफ़ और सही हदीस क्या फ़र्क है? सवाल थोड़ा अजीब है, जब सारी हदीसें ज़ईफ़ है तो हम कौन सी, तो बचा क्या फिर? जब सारी हदीसें ज़ईफ़ है तो फिर कौन सी हदीस बचती नहीं, फिर हदीस जो भी आएगी ज़ईफ़ होगी, फिर कौन सी हदीस पर अमल करें? यहाँ बात यही है कि ज़ईफ़ हदीस कौन सी होती है, पहले तो ये कि ज़ईफ़ हदीस कहते किसको हैं। जो हदीस सही या हसन ना हो वो ज़ईफ़ होती है। सही या हसन कौन सी होती है? वो हदीस इब्न कथीर ने अपनी किताब में और मुतअद्दिद उलमा ने जो भी मुस्तलहुल हदीस में किताबें लिखी हैं उन्होंने पांच बातें हदीस के ताल्लुक से कही हैं कि अगर किसी हदीस में ये पाँच बातें हों तो वह हदीस सही होती है और अगर ये पांच बातें ना हो तो वह हदीस सही नहीं होती है। इनमें से अगर कोई एक बात भी ना हो तो हदीस सही होने से गिर जाती है। वो पांच बातें क्या हैं? नंबर एक, उस हदीस की सनद मुत्तसिल हो, सनद जुड़ी हो, हर हदीस के हम तक पहुंचाने वाले, मुहद्दिस तक पहुंचाने वाले जिसने किताब में लिख दिया उन पहुंचाने वालों का सिलसिला जुड़ा हुआ हो, ऐसा ना हो कि उनमें कोई मिला ही नहीं उससे और उसके नाम से हदीस बता रहा है, तो ऐसा ना हो, सनद जुड़ी हुई हो। अभी ये एक लंबी बात है जो इतनी छोटी जो है थोड़े वक्त में मैं पूरी बात नहीं समझा सकता हूँ, उलमा से रुजू करें, लेकिन इख्तिसारन फिर भी मैं बता रहा हूँ इसलिए कि पूछा गया है। सनद जुड़ी हुई हो, रावियों का सिलसिला कटा फटा ना हो बल्कि हर एक का आपस में मिलना या कम से कम हम जमाना होना साबित हो मिलने के इम्कानात के साथ, बुखारी मुस्लिम दोनों की शर्त है, बुखारी की जो है मिलने की शर्त है, मुस्लिम की ज़माने की भी शर्त है कि मिलना मुमकिन हो एक ज़माने में हो। और दूसरी बात ये कि उसके रावियों में दो बातें हों, हर रावी में दो बातें हों, एक याददाश्त के एतबार से उस हदीस का पहुँचाने वाला हर रावी, हर उसको पहुंचाने वाला उसकी याददाश्त अच्छी हो, उसकी गलतियां, उसका भुलक्कड़पन याददाश्त पर गालिब ना हो, दो उसका तकवा मोतबर हो, दीनदारी के एतबार से गैर एतमादी का शिकार वो ना हो, नाकाबिल एतमाद दीनदार ना हो, गैर मुत्तकी ना हो, फासिक व फाजिर ना हो, दो बातें उसमें होना चाहिए, याददाश्त अच्छी और मुत्तकी। और दो बातें हदीस में ना हो, वो हदीस शाज ना हो, वो हदीस मुअल्लल ना हो। बाद लोगों को ये समझ में नहीं आएगा लेकिन मैं कुछ नहीं कर सकता, इसलिए कि इतनी मुख्तसर मजलिस में मैं पूरा समझाऊँ तो समझा के भी फ़ायदा नहीं होगा इल्ला है कि अल्लाह चाहे, लेकिन इसको आप मज़ीद उलमा से रुजू करें और इसको समझने की कोशिश करें, लेकिन जो पूछने वाला इसको मैं समझता हूँ जानता होगा। मुअल्लल ना हो और शाज ना हो, शाज ना हो अपने से ज़्यादा मोतबर रावी के मुखालिफ रिवायत बयान न करे, अपने से ज़्यादा मोतबर रावी के बिलमुकाबिल मुखालिफ रिवायत बयान न करे, या कई रावियों से कट के अलग कुछ बयान न करे, ऐसी रिवायत शाज होती है, ऐसा ना हो तो सही है। मुअल्लल ना हो, बज़ाहिर हदीस दिखाई दे रही सनद जुड़ी है लेकिन सनद जुड़ी हुई नहीं है, कुछ स्पेशलिस्ट कुछ हदीस के माहिर उसको समझ सकते हैं, ऐसी हदीस जो आम लोगों को तो सब ठीक ठाक दिखता है लेकिन स्पेशलिस्ट को दिखता है कि नहीं ठीक ठाक नहीं है,
जैसे बीमार मालूल मुअल्लल मालूल एक ही होता है, बीमार मालूल अलील, बीमार जाता है डॉक्टर के पास, हाथ भी उतने ही, बीमारी से पहले दो हाथ थे, एक सर है, दो आँखें, दो कान हैं, सब बराबर है, लेकिन फिर भी क्या बीमार है। तो बीमार वो होता है जो आज़ा में कमी ज्यादती नहीं, बिल्कुल दोनों को खड़ा करेंगे दोनों सेम दिखाई देंगे, अच्छा और बीमार। लेकिन अभी कुछ ऐसी कमी उसके अंदर आ गई है जो हर आदमी पहचान नहीं सकता है, डॉक्टर चेकअप करके मालूम कर सकता है। यह आसानी से समझाने की कोशिश मैं कर रहा हूँ इसको, उलमा ने ऐसा नहीं समझा है, बाद उलमा ने समझाया इस तरह से भी आसानी के लिए। तो इसको जो है मुअल्लल हदीस कहते हैं कि जो बज़ाहिर ठीक ठाक दिखाई दे लेकिन उसमें कोई ऐसा ऐब हो जो माहिर माहिर हादिर मुहादिस जो है उसको पकड़ सकता हो और पकड़ के बताए लोगों को, तो ऐसी हदीस को मुअल्लल कहते हैं। तो खुलासे कलाम ये कि जिस रिवायत की जिस हदीस की सनद मुत्तसिल हो, उसका हर रावी याददाश्त और तकवा के एतबार से मोतबर हो, वो रिवायत शाज ना हो मुअल्लल ना हो, ऐसी हदीस को सही कहते हैं। इसके सिवा जितनी हदीसें सब ज़ईफ़ हैं, लेकिन अगर ऐसा हो कि याददाश्त के अलावा सारी चीज़ें ठीक ठीक लेकिन याददाश्त बहुत अच्छी नहीं, थोड़ी अच्छी ठीक मीडियम, ऐसी रिवायत को क्या कहते हैं हसन। कि रावी याददाश्त के एतबार से कभी कभी भूलने वाला हो तो ऐसे रावी की रिवायत को हसन कहा जाता है। एकदम आला दर्जे की याददाश्त उसको सही कहते हैं, ठीक है याददाश्त ठीक है इसकी, ऐसी रिवायत को क्या बोलते हैं हसन। इसको समझने की कोशिश करें। मोहम्मद खालिद खान साहब जिनकी जूते की दुकान है वो सवाल करते हैं, कुछ ऐसे स्कूल है जहाँ पर बच्चों को खड़ा करके ईसाइयों वाला प्रेयर काम किया जाता है, तो क्या ऐसे स्कूल में बच्चे को पढ़ाना दुरुस्त है या नहीं? जूते की दुकान है, थोड़ा सोच के जवाब देना पड़ेगा। देखिए बच्चे की तरबियत में ऐसी कोई चीज़ हो जो उसके इस्लाम को बिगाड़ती हो तो उसको उससे बचाना चाहिए। अब इसमें दो सूरतें हैं, कि एक स्कूल से निकाल दें, लेकिन आम तौर से तमाम स्कूल का हाल अनकरीब कम ज़्यादा ऐसे ही होता है। तो बच्चों को अगर हम ना निकालें तो कम से कम बच्चों को सही चीज़ की तालीम करें, और स्कूल में जाकर जो भी टीचर्स हैं जो भी प्रिंसिपल है उससे मिलके कहें कि ये चीज़ हमारे दीन के मुताबिक नहीं है, इसलिए हमारे बच्चे के लिए इस चीज़ में छूट हमको दे दें। मैं समझता हूँ कि इस तरह से टीचर्स से अगर मिलते हैं प्रिंसिपल से मिलते हैं तो इसमें कोई ख़राबी नहीं होगी, बजाय इसके कि हमारी तरफ से कोई इश्तियाल इसमें बताया जाए, समझदारी के साथ जो भी जिम्मेदारान स्कूल के हैं उनसे बात करें कि चीज़ हमारे इस्लाम के ख़िलाफ़ है, बाकी चीज़ें आपकी जो भी कायदे कानून है हमको तस्लीम है स्कूल की पढ़ाई के एतबार से, लेकिन ये चीज़ इस्लाम से टकराती है, तो हमारी रिक्वेस्ट है आप हमारे बच्चे को समझदारी से बात करें तो मैं समझता हूँ हल हो सकता है मसला। अगर बहुत अच्छी कोई स्कूल ऐसी है जहाँ पर यानी दुनियावी मालूमात भी अच्छी होगी, बच्चे की तरबियत भी अच्छी होगी और दीनी एतबार से उसके लिए कोई रुकावट नहीं या दीनी एतबार से अच्छा माहौल मिलता है, उस स्कूल से निकाल कर इस स्कूल में डाल दें, अच्छी स्कूल में डालें, और अगर नहीं है तो कम से कम इस तरह से किया जा सकता है। एक भाई सवाल करते हैं, जब हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आए तो अंगूठा चुमना कैसा है, वाज़े करें शरीयत की रोशनी में इनायत करें। किसी सही रिवायत से इस तरह से साबित नहीं होता है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आने पर अंगूठा चुमना चाहिए, किसी भी रिवायत से साबित नहीं होता है। अगर साबित हो तो किया जाए, लेकिन अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात यही हैं कि अल-बखील मन ज़ुकिरतु इंदहु फ़लम युसल्ली अलैह, बखील वो है कंजूस वो है कि मेरा नाम उसके सामने लिया जाए, मेरा तज़किरा उसके सामने हो और फिर भी वो सलात ना पढ़े, यानी कि अंगूठे ना चुमे। तो इसलिए ये चीज़ हमको साबित नहीं होती है कि अंगूठे चुमना चाहिए, बल्कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम आने पर आप पर सलात भेजना यही हमको साबित होता है, ये किसी सही रिवायत से साबित नहीं होता कि अंगूठे चुमना चाहिए। अगर सारी बिदअत जलाला गुमराही है तो हम जो रोज़मर्रा की चीज़ें इस्तेमाल करते हैं तो वो भी गुमराही है, कुरान हदीस की रोशनी में बताइए। कुल बिदअतिन दलाला, ये जो हदीस है ये दीनी उमूर से मुतालिक है न कि दुनियावी उमूर से, यानी दीन के मामले में कोई आदमी कोई नई चीज़ निकालता है तो वो बिदअत है और वो गुमराही है। रहा दुनिया का मामला, तो दुनिया के मामलात में एक इंसान कोई नई चीज़ निकालता है अगर वो फ़ायदे की है तो अच्छी है, नहीं है तो बुरी है। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में सहाबा नर और मादा खजूरों के जो है मिलाकर पॉलिनेशन जिसको कहते हैं उसको मिला के तअबीरुन्नख्ल जिसको कहते हैं
सहाबा पैदावार में इजाफा किया करते थे, यानी नर और मादा दोनों को मिला के कुछ करते थे, तो उससे पैदावार खजूर की बढ़ जाती थी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिवायत है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको देखा, आपने कहा कि शायद कि तुम ये ना करो तो अच्छा हो, शायद तुम ना करो तो अच्छा हो। सहाबा ने इसको छोड़ दिया, पैदावार कम हो गई। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब ये बात मालूम हुई तो आपने फरमाया कि मैंने तो अपने गुमान से एक बात कही थी, तो तुम मेरे गुमान को पकड़ न लिया करो। हाँ, अगर मैं अल्लाह के हुक्म के बारे में तुमसे कहूँ तो फिर उसका अपनी ताकत के बकदर उसको करो, इसलिए कि मैं अल्लाह पर झूठ नहीं बांधता हूँ। और आपने उसी सिलसिले में मुस्लिम कोई देख ले, सही मुस्लिम, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़ज़ाइल के अबवाब आप देखें आखिर में, तो उसमें आपको ये बात मिलेगी। आपने कहा कि अंतुम अअलमु बि उमूरि दुनियाकुम, तुम अपने दुनियावी उमूर को ज़्यादा बेहतर जानते हो। तो यहाँ पर उमूर अम्र की जमा है, और मुहदतातिल उमूर यहाँ भी उमूर है, वहाँ भी उमूर है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दलालह उन उमूर को कहा जो दीनी हो, और जहाँ दुनियावी उमूर हैं, जो रोज़मर्रा की, जैसे कि सवाल में पूछा गया, तो जहाँ दुनियावी उमूर हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खुद फतवा है, अंतुम अअलमु बि उमूरि दुनियाकुम, तुम अपने दुनियावी मामलात को ज़्यादा बेहतर जानते हो। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसमें कोई पाबंदी नहीं रखी। इससे हम कायदा ये बताते हैं, इस हदीस से कायदा निकलता है कि दुनिया की टेक्नोलॉजी के एतबार से इंसान अगर कोई नई चीज़ निकालता है तो इसमें कोई ममानियत नहीं है, लेकिन इबादत के अंदर कोई नई टेक्नोलॉजी निकालता है, कोई नई इबादत निकालता है, तो ये अल्लाह के नज़दीक मकबूल नहीं होगी, इसलिए कि दीन कामिल हो चुका है लेकिन दुनिया की टेक्नोलॉजी कामिल हुई ऐसा नहीं बोल रहा है कोई भी। हर दिन कुछ ना कुछ नया उससे अच्छा आता है, तो इसलिए दीन के मामलात में अब आगे कुछ बेहतर नहीं आएगा, आगे जो भी आएगा बुरा आएगा। फमा दा बाद अल हक इल्ला दलाल, अल्लाह ताला फरमाता है फिर हक के बाद गुमराह किसी और क्या होता है, हक के बाद गुमराह किसी और है क्या। तो हक कामिल हो चुका, दीन कामिल हो चुका, जितना है उस पर अमल करने में ही हमारी शराफत है, अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए। एक भाई सवाल करते हैं, कुरान की आयत उन्होंने लिखे सूरह निसा आयत नंबर 64, जब तुम अपनी जान पर जुल्म कर बैठो तो अल्लाह से माफ़ी चाहो और रसूल की शिफात पाए तो बेशक अल्लाह को बहुत तौबा कबूल करने वाला पाओगे। हवाला सूरह निसा आयत नंबर 64। शिफात के मसले पर हम आपकी बात माने या कुरान पाक की? कुरान पाक की बात माने, इसमें कोई शक नहीं, ये सवाल ही गलत है कि आपकी माने या कुरान की, लेकिन ये डांट के तौर पर है सवाल असल में। अब आपकी मानना कि कुरान की मानना, ऐसा है वो तो भाई कुरान ही की मानना चाहिए, लेकिन ये भी देखना चाहिए कि कुरान की बात हमने सही समझी कि नहीं समझी। यहाँ पर आयत में जो मुतालबा है कि क्यों उन्होंने ऐसा नहीं किया कि वो रसूल के पास आकर रसूल से मगफ़रत की दुआ करवाते तो अल्लाह भी उनकी मगफ़रत करता, तो ये जो बात है ये उस दौर के साथ ख़ास है, इसीलिए बाद के दौर में सहाबा से कोई बात ऐसी हो जाती तो सहाबा लोगों को खुद भी और दूसरों को भी नहीं कहते जाओ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर जाओ और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मगफरत की दुआ करवाओ, कोई इस तरह से नहीं करता था। आपको एक मिसाल दे सकते हैं, इसलिए मैंने शुरू में जो बात कही है वो मीज़ान और तराजू आपके लिए कि किताब व सुन्नत के फहम में सहाबा का तआमुल, सहाबा का फहम देखना ज़रूरी है, वरना हम कुछ का कुछ अमल करेंगे। अब मैंने जैसे उसी में कहा था कि ये मुमकिन है कि अगर एक आदमी सहाबा के फहम को छोड़कर कुरान और सुन्नत को समझने की कोशिश करे तो बहुत मुमकिन है गुमराह हो जाए। अगर आपको याद होगा तो आपको याद होगा कि अगर सहाबा के फहम को छोड़कर कुरान और सुन्नत को समझने की कोशिश करे तो बहुत मुमकिन है गुमराह हो जाए। यहाँ देखे सहाबा ने किया कि नहीं किया, सहाबा इस्तिग़फ़ार नहीं करते थे, किधर जाते थे, क्या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाते थे। अगर इसको तस्लीम किया जाए कि इसमें मुराद ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाकर इस्तिग़फ़ार करवाया जाए, मगफ़रत की दुआ करवाई जाए, तो अल्लाह ताला फरमाता है फ़इन तनाज़अतुम फ़ी शैइन फ़रुद्दूहु इला अल्लाहि व रसूल, अगर तुम्हें आपस में किसी चीज़ में इख्तलाफ हो जाए तो अल्लाह और उसके रसूल के पास पेश करो। तो क्या आपस के झगड़े मिटाने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर जाते हैं? नहीं जाते हैं। मुराद क्या है उससे? सुन्नत है, इसलिए सही फहम ज़रूरी है, वरना आदमी सिर्फ अल्फाज कुरान के ले ले और कुछ भी मतलब निकालने लगे तो कुछ का कुछ मतलब ले लेगा, गुमराह हो जाएगा।
इसलिए ये देखें कि इस आयत पर सहाबा ने अमल किया या नहीं, क्या सहाबा अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खबर पर जाया करते थे। इस बारे में कोई दलील हमको सहाबा से नहीं मिलती है, ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने की बात है। मसलन एक औरत अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आई, इमाम अल बुखारी ने इसको रिवायत किया है, और कहा कुछ मांगा, कुछ हाजत थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा अभी नहीं, बाद में आना। उस औरत ने कहा अगर मैं बाद में आऊँ और आप ना मिलें तो? और सहाबी कहते हैं उसकी मुराद ये थी कि अगर आपकी वफ़ात हो जाए तो क्या, आपकी वफ़ात हो जाए, मैं आऊँ और आप ना मिलें मुझको तो? आपने कहा अबू बकर के पास आना है। सवाल ये है, आपने नहीं कहा कोई बात नहीं मेरी कब्र पर आ जाना, ये नहीं कहा। जो ज़िंदगी में देने वाले अगर वफ़ात के बाद भी देते हैं तो आप कब्र पर बुला लेते, लेकिन आपने क्या कहा मेरे बाद अगर मैं ना मिलूं तो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला उनके पास जाना। इससे क्या मालूम होता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख़ुद हाजतमंदों को अपनी कब्र पर नहीं बुलाते थे, उस वक्त के जो ज़िम्मेदार होते थे उनके पास भेजते थे। यही हमारा अकीदा है, जब नबी ने नहीं बुलाया हम ज़बरदस्ती जाना, कितनी अजीब बात है। नबी ने कहा नहीं मेरे बाद अगर मैं ना मिलूं अबू बकर के पास जाना। तो इसे बात मालूम होती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सखी थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर वफ़ात के बाद भी आप कब्र से अगर अता करते तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी कब्र पर बुलाते, इसलिए कि सखी की सखावत का तकाजा है कि ना कहे और अगला वादा करे तो अपने पास बुलाए, किसी और के पास ना भेजे। भाई है सिराजुर रहमान, प्लीज़ डिस्क्राइब अबाउट हिजाब पे लेडीज शो देयर माउथ शोल्डर। देखिए औरतों के हिजाब के ताल्लुक से सवाल है कि औरतों का हिजाब चेहरे का, ख़ास तौर से मैं समझता हूँ चेहरे ही के बारे में सवाल है, चेहरे का हिजाब है या नहीं है। यहाँ पर चेहरे का हिजाब है या नहीं में उलमा का इख्तिलाफ़ नहीं है, चेहरे का हिजाब वाजिब है या नहीं में इख्तिलाफ़ है, चेहरे का हिजाब करना चाहिए कि नहीं इसमें इख्तिलाफ़ नहीं है। इसलिए आम तौर से शेख अल अल्बानी का फतवा जो लोग आम तौर से जिससे इस्तदलाल करते हैं उसकी रिवायत जो भी हैं, ख़ुद शेख अल अल्बानी ने कहा कि ख़ुद अल्लाह के नबी, ऑडियो में मैं सुनाऊँ उसको, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में रिवायत ऐसी हैं कि सहाबियात चेहरे का भी पर्दा करती थी, लेकिन वो इसके कायल हैं कि इसके वजूब की दलील नहीं है। और उनसे पूछा गया कि औरतें क्या करें, चेहरे का हिजाब करें या ना करें, तो उन्होंने कहा कि बेहतर यही है कि चेहरे का हिजाब करना चाहिए, खुसूसन जो फितना और जो भी चीज़ें इस तरह की होती हैं, बेहतर यही है कि एक मुसलमान बहन, एक मुसलमान खातून चेहरे का भी हिजाब करे। लेकिन कोई अगर इसको वाजिब करार दे तो उसके पास दलील होना ज़रूरी है। सलफ़ ही से इस मसले में इख्तिलाफ़ है, सलफ़ ही से, शुरू ही से इसमें इख्तिलाफ़ है, लेकिन ज़्यादा बेहतर इसको किसी ने नहीं कहा कि अच्छा नहीं है चेहरे का हिजाब करना, बल्कि सभी ने कहा है कि बेहतर यही है कि चेहरे का हिजाब करें। तो बेहतर मैं भी यही समझता हूँ कि यही कहूँ जो आम तौर से उलमा ने कहा कि बेहतर यही है कि औरत चेहरे का हिजाब करे, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में ये होता था, इसकी मुतअद्दिद दलीलें भी उलमा ने ज़िक्र की है। जैसे कि अभी 15 मिनट हमारे पास और हैं और सवाल तकरीबन मिलते जुलते, तो हमारे अहबाब का ये दरख्वास्त हमारे अहबाब की कि कुछ जहाँ तक के वालदैन का ताल्लुक है, एक इंसान के लिए लाजिम है कि वो कुरान की नसीहत को याद रखे कि अल्लाह सुबहान व तआला ने अपने साथ वालदैन का ज़िक्र किया, अनिश्कुरली वली वालिदैक, मेरा शुक्र कर और अपने वालदैन का, इसलिए कि अल्लाह ताला की इब्तिदाई नेमत जो नेमत है वजूद है अल्लाह ताला ने इंसान को अता की, तो इसके लिए वालिदैन को ज़रिया बना है। और आदमी अपने वजूद में अल्लाह के रब होने के एतबार से मोहताज है कि अल्लाह रब है, अल्लाह खालिक है, उसने उसको पैदा किया, लेकिन इसकी पैदाइश के लिए इंतखाब इसके वालिदैन का किया, उनके ज़रिए इसका वजूद इसको मिला, तो उनका जितना शुक्र किया जाए कम है। इसलिए एक इंसान को चाहिए कि वो जैसे अल्लाह ताला की नेमतों पर शुक्र करता है,
अल्लाह के हुक्म की तामील में वालिदैन का भी शुक्र माने और उनके साथ बदसलूकी न करे, इसलिए कि वालिदैन से बदसलूकी करना तस्कीन रखें, ये बहुत अहम नसीहत है दावत और वाले के ताल्लुक से। तो वाले से दुश्मनी का इस कदर इजहार नहीं करें। नहीं, वो फौरन वालिदैन की खिदमत के लिए जा रहे हो सकता है, बदगुमानी न करें। खिदमत का तारीफ समझे, खिदमत की तारीफ क्या होती है, बड़ा करम तशरीफ रखें। अभी और भी बहुत सारे सवाल इससे फायदा मुकम्मल हो जाएगा। वालिदैन के ताल्लुक से हदीसों में ये भी बात अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान की है कि अल्लाह ताला दो चीज़ें हैं कि जिनकी सज़ा दुनिया ही में देता है, जिनकी सज़ा में दुनिया में अल्लाह ताला जल्दी करता है, उनमें से एक वालिदैन के साथ बदसलूकी है और दूसरी बगी, जिसको हदीस में कहा गया। उलमा ने बगी से दो चीज़ें मुराद ली, एक तो सरकशी है और दूसरे ज़िना है, दोनों के लिए बगी का लफ्ज़ आता है। तो दो चीज़ें ऐसी हैं जिनकी सज़ा दुनिया में भी मिलती है, उनमें से वालिदैन के साथ बदसलूकी है। और अल्लाह ताला ने फरमाया इस सिलसिले में कि जब माँ बाप बुढ़ापे में दोनों या कोई एक बुढ़ापे की उम्र को पहुँच जाए तुम्हारी ज़िंदगी में, फ़ला तक़ुल लहुमा उफ़ वला तनहरहुमा, तो तुम ना उनसे उफ़ कहना और ना उनको झिड़कना, ना उनको घूरना, ना डांटना। फ़ला तक़ुल लहुमा उफ़ वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा, बल्कि उनसे शराफ़त के साथ इकराम की बात करना। तो उनको डांटना डपटना ये तो बुरा है ही है, उनको घूरना भी बुरा है और उनको मारना तो इससे बुरा है, उनके ऊपर हाथ उठाना इससे बुरा है, उनका दिल दुखाना इससे बुरा है कि आदमी ये कहने लगे कि ये घर में नहीं पैदा होता तो कितना अच्छा होता है। बाज़ औक़ात इंसान भूल जाता है, हो सकता है इससे बुरे घर में पैदा होता है, इसलिए कि इंसान बाज़ औक़ात वो बातें ज़बान से निकालता है जो न सिर्फ वालिदैन के लिए ज़िल्लत और दिल आज़ारी का ज़रिया होती है बल्कि अल्लाह ताला की रुबूबियत और उसके फ़ैसले के ख़िलाफ़ भी होता है, तकदीर की शिकायत भी होती है, ईमान के मुनाफी होती है। तो ये कहने लगे कि काश मैं किसी और घर में यहाँ पैदा ही नहीं होता, या ये कहने लगे कि बताओ तुम्हारा कितना खर्च मेरे ऊपर हुआ है, सब तुम्हारा खर्च मैं चुका देता हूँ, मुझ पर कभी हक मत जताना। ये सारी जितनी चीज़ें हैं, फ़ला तक़ुल लहुमा उफ़िन वला तनहरहुमा, ना घूरे आदमी, ना मुट्ठी बनाए, ना दांत पीसे, ना होठ अंदर ले उनको देख के, ना आँखें भवें ऊपर करे, ना मुंह फेर दे नाराज़गी के साथ में, बल्कि वालिदैन हैं, उन्होंने जिस तरह से इसकी तरबियत की है, उन्होंने किसी बदले से नहीं किया है, उन्होंने इब्तिदा की है एहसान की। अगर ये आज वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करेगा भी, तभी भी जवाब में करेगा, इब्तिदा के तौर पर नहीं होगा, उन्होंने किया है पहले ही, ये जवाब में कर रहा है। कोई भी समझाने वाला कहेगा इतना माँ बाप ने तेरे लिए किया, तू क्या कर रहा उनके लिए, तो उन्होंने पहले कर दिया, उनको कुछ मिला नहीं था, 9 महीने की तकलीफ माँ की और बाप की भाग दौड़ और वो सारी तकलीफें जो एक घर को भुगतनी पड़ती हैं औलाद के बाद, उनकी खुशी उनकी तकलीफ़ों पर गालिब आ जाती है। औलाद का पाना उन सारी तकलीफ़ों पर गालिब आ जाता है। वालिदैन को बुढ़ापे में पाना अजर की तमन्ना में उन सारी तकलीफ़ों पर गालिब आना चाहिए। बुढ़ापे में वालिदैन को पाना, आदमी सोचे चलो जन्नत बनाने का मौका मिला, अपने को जन्नत बनाने का मौका मिला, बुढ़ापे में इनको मैंने पाया, इनकी खिदमत करके अल्लाह ताला की रहमत, अल्लाह की तरफ से अजर और मगफिरत मुझको मिल जाएगी। तो इसलिए बहुत ज़रूरी है कि अल्लाह ताला ने फरमाया कि वला इन्हें फ़ला तक़ुल लहुमा उफ़िन वला तनहरहुमा वक़ुल लहुमा क़ौलन करीमा, और उनसे करीम बात करना, शराफत के साथ और इसी तरह से इकराम की बात करना। वक़्फ़िर लहुमा जनाहद्दुल्ल मिनर रहमा, रहमत से अपने बाजुओं को उनके लिए झुका देना, तकब्बुर नहीं करना, उनकी हिफाजत करना, उनको सहारा देना। वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, और यूँ अल्लाह से दुआ के तौर पर कहना कि ऐ मेरे रब, उन्होंने जैसे बचपन में मेरी तरबियत की, ऐ अल्लाह तू भी उन पर रहम फरमा। इसलिए कि माँ और बाप की तरबियत में रहमत का पहलू गालिब होता है, बच्चे पर रहमत
बच्चे पर रहम करना, मोहब्बत करना माँ बाप की तरबियत में गालिब पहलू होता है कि तकलीफें भी बर्दाश्त कर लेते हैं। नहा धो के आया, अब्बू लिया गोद में, अब पेशाब कर दिया, अरे फेंक देता उठा के, फेंकता नहीं है। माँ सोई है करवट पे, पेशाब कर दिया, उधर से उठा के इधर डाल देगी, खुद उधर हो जाएगी पेशाब में, इसको डाल देगी, बच्चा गीला हो गया, सुबह तक सर्दी हो जाएगी, इसको जुकाम हो जाएगा। क्या क्या तकलीफें उठाते हैं आदमी, सब भूल जाता है, सब भूल जाता है आदमी। जो मखलूक को भूल जाए वो अल्लाह को क्यों नहीं भूलेगा। जो दिखने वाले एहसान करने वाले का एहसान न माने, नहीं दिखने वाले के एहसान को मानना कितना मुश्किल है। तो इसीलिए वक़ुर रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, न सिर्फ ये कि अपने अमल से उनके लिए दुनिया में राहत का सामान मैसर करे, दुनिया में उनका इकराम करे, उनकी राहत करे, बल्कि आखिरत के एतबार से उसकी दुआ अल्लाह से हो कि अल्लाह दुनिया में तुम्हें कर रहा हूँ इनकी खिदमत वगैरह जो भी है, लेकिन अल्लाह आखिरत में भी तू इनको अता फरमा और आखिरत में तू भी इन पर रहम फरमा। तो इस तरह से वालिदैन के साथ सलूक करना चाहिए। रहा मसला दावत का, तो इख्तिसारन यही कि हमारी दावत का तरीक़ा अदावत का ज़रिया ना बने। बहुत सारे हमारे दावत देने वाले दावत से हिदायत की बजाय अदावत का बीज बो के आते हैं। दावत में तीन बातें याद रखें, बहुत लंबा, अभी आप डरे नहीं कि कहाँ बेचारे जो लोग चले गए वो बोले और पकड़ते कि क्या कुछ क्या बोलते लंबा चौड़ा। दावत में तीन बातें याद रखें, तीन चीज़ें दाई में होना चाहिए, एक दावत से पहले, दूसरी दावत के दौरान, तीसरी दावत के बाद। शॉर्टकट में बता रहा हूँ, सब कुछ हो गए एकदम। दावत से पहले इल्म होना चाहिए जिस चीज़ की दावत दे रहा है। किसी का हाथ पकड़ के ले जा रहा, कहाँ जा रहे मालूम नहीं, तो बोले पीछे आएगा कोई आपके, ले जाने वाले को ही नहीं मालूम। रहबर को मालूम हो कि कहाँ ले जा रहा है, रहबर को खुद मंजिल मालूम हो, जिसको मंजिल मालूम नहीं उसको रहबर बनने का हक नहीं। दाई को खुद मालूम हो, किताब व सुन्नत का इल्म उसके पास हो, अल इल्म क़ब्लहा, दावत से पहले दावत का इल्म होना चाहिए। आप अकीदे पर बात कर रहे हैं, आपके पास उसका इल्म होना चाहिए। आप इबादात के बारे में बतला रहे हैं, आपके पास इल्म होना चाहिए। आप हुकूक के बारे में बतला रहे हैं, आपके पास इल्म, हलाल व हराम आपके पास इल्म होना चाहिए। जिसकी भी आप तबलीग करें उससे पहले इल्म हासिल कर लें। दूसरे, दावत के दौरान खालिस नीयत के साथ, तवाज़ो और शफ़क़त के साथ दावत दें। किसी पर अपना गलबा साबित करना, किसी को जलील करना, किसी से जीत के एक तमगा हासिल करना है, गोल्ड मेडलिस्ट बनना, 25 को हराया, 56 को हराया, 55 को हराया, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक आदमी जो है दावत दे, दूसरों की खैरख्वाही की नीयत से दावत दे और नरमी के साथ दावत दे, उसका हक अपने ऊपर तस्लीम करते हुए दावत दे कि मैं उसको समझाऊं, मैं उसको सिखाऊं, उसका मुझ पर हक है। वह अम साइला फला तनहा, पूछने वाले के साथ सख्ती का बर्ताव मत करना, चाहे वो मांगने वाला दुनिया का मांगने वाला हो या इल्म का मांगने वाला हो। तो दावत देते वक्त में नरमी करें, नरम बात करें, सख्ती नहीं, झिड़के नहीं, ताना ना दें। लैसल मुमिनु बित्तआन वलल आन वलल फाहिश वलल बदी, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मोमिन ताना देने वाला, लानतें करने वाला, बेहयाई की बातें करने वाला, सख्त सख्त दिल दुखाने वाली बातें करने वाला नहीं होता है। शफ़क़त के साथ ऐसी दावत दे जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पीठ पकड़ पकड़ के लोगों को खींचते थे आग से बचाने के लिए। तीन, दावत के बाद अगर कबूल न करे कोई या टाइम लेना चाहे सोचने के लिए, सब्र करें। बाज़ औक़ात दुआ जो है जल्दी करते हैं, वो चाहते हैं कि मैं बोलूं और सामने वाला मान ले। बाज़ लोगों की तमन्नाएँ होती है कि गलती सामने मान के जाए, हाँ भाई मेरे से गलती हो गई, अब मैं हिदायत पे आऊँगा, हाँ गलती हो गई मेरे से। ये नीयत हमारी नहीं हो, बल्कि हमारी नीयत ये हो कि हर इंसान को वक्त दिया जाए ताकि वह हमारी बताई हुई बात पर गौर करे और उस बात पर गौर करने के बाद उसके लिए हम दुआ करें कि अल्लाह उसको हिदायत दे। आपने सुना इससे पहले की गुफ्तगू में, अल्लाहुम्मा हदी दौसन व अति बिहिम, अल्लाहुम्मा हदी दौसन व अति बिहिम, अल्लाह कबीले दौस को हिदायत दे, उनको ले आ, अल्लाह उनको ले आ। दुआ करें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लानत नहीं करे आदमी बल्कि लोगों के लिए दुआ करे, सब्र करे, लोगों को टाइम दे, लोगों को टाइम दे और जल्दी ना करें। तो अगर कोई नहीं मानता है दुश्मनी ना बनाए, बल्कि वक्त दे लोगों को। हर आदमी की हिदायत का वक्त मुकर्रर होता है, हिदायत देने वाले हम नहीं हैं, हम दावत देने वाले हैं, हिदायत अल्लाह देगा।
हिदायत जब आदमी अपने हाथ में समझने लगता है तो जल्दी करने लगता है, उसमें बुराइयाँ पैदा होती हैं। अल्लाह ताला हमको समझने की तौफीक अता फरमाएँ। और जो कुछ गुफ्तगू की गई अल्लाह ताला उसमें जो कमी रही अल्लाह ताला उसको माफ़ फरमाएँ, और अल्लाह ताला सारे मुसलमानों के सारे मसाइल को हल फरमाएँ और दुनिया आखिरत में हम सबको कामयाब फरमाएँ। और खुसूसन आज दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों में जो मुसलमान परेशान हैं, खुसूसन फ़िलिस्तीन वगैरह में और दूसरे इलाकों में भी, तो जो भी मुसलमान परेशान हैं अल्लाह ताला उन सब के मसाइल को आफियत के साथ जल्दी जल्दी हल फरमाएँ और हमारी दुनिया और आखिरत में हमको कामयाब फरमाएँ। सुभानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।